Good afternoon, everyone. My name is Trishali Khanna. Greetings from School of Open Learning. And today we'll be discussing about aggregate demand. I do hope what all I taught you in the previous lecture is quite clear to you. So we're moving further. And if you have any questions, you can post it in question and answer section, but I'll be answering at the end. So now let's get started. This aggregate demand and aggregate supply. Now let us understand what is aggregate demand. As you can see the slide, so let us understand what is aggregate demand. It is the total demand of goods and services produced in the economy for consumption, investment, government, and net exports. So when we live in the economy, there is a demand for goods and services. कुछ goods और services की demand होती है, जिसको पूरा करने के लिए वो aggregate demand कहलाते हैं। जिसको total अगर हम कर दें, उसको हम aggregate demand बोलेंगे। Aggregate demand की कौन से components हैं? Aggregate demand includes consumption, investment, government and net exports. It's also known as, and sometimes in your books you can refer to as aggregate expenditure. Aggregate expenditure is the total expenditure on gross domestic product undertaken in a given period of time by four sectors. Now what the four sectors be? Households, business, government and foreign sector. Total expenditure on gross domestic product undertaken in the given period of time by four sectors: households, businesses, government and foreign. Aggregate demand के अंदर हम goods और services को demand को include करेंगे और ये goods और services की demand करेगा कौन? With the help of households we get consumption, private sector gives us investment, government and net exports. I hope this definition is quite clear to you. Aggregate demand is the total demand of goods and services produced in the economy for consumption, investment, government and net exports. As you can see towards right, there is an aggregate expenditure curve which is downward sloping. Aggregate expenditure curve hai jo ki negatively sloped hai. Ab now let us consider why it is negative slope. Because as the price rises, the demand for commodity decreases. अगर प्राइस बढ़ेगा तो हमारी जो गुड्स की डिमांड होगी वो कम होगी. सो बिकॉज ऑफ दिस कर्व इज नेगेटिवली स्लो. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड हाउ द कर्व मूव. फॉर एग्जांपल, एज यू कैन सी ऑन द फर्स्ट डायग्राम, यू कैन सी टू पॉइंट्स, वन इज एंड वन अनदर वन इज पॉइंटेड विद ब्लू कलर. सो दिस इज कॉल्ड मूवमेंट इन एग्रीगेट डिमांड. एग्रीगेट डिमांड में मूवमेंट कैसे शो होगी, मतलब कर्व के ऊपर ही हम मूव करेंगे. विल मूव बिकॉज व्हेन देयर इज अ चेंज इन प्राइस लेवल. इफ द प्राइस लेवल गोज अप द डिमांड फॉल्स एंड इफ द प्राइस लेवल गोज डाउन द डिमांड इंक्रीजेस. अगर प्राइस बढ़ेगा तो गुड की डिमांड कम हो जाती है और अगर प्राइस कम होगा तो गुड्स की डिमांड बढ़ जाएगी. तो इसके बेसिस पर हम एग्रीगेट डिमांड कर्व के अंदर मूवमेंट देखेंगे. अगर प्राइस बढ़ा तो ऊपर की तरफ एंड देन नीचे की तरफ. एक ही कर्व के अंदर हम जब मूव करेंगे, इट विल बी बिकॉज ऑफ द चेंज इन प्राइस लेवल. व्हेन द प्राइस लेवल चेंजेस, वी मूव्स अलोंग द एग्रीगेट डिमांड कर्व. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड व्हाई द एग्रीगेट डिमांड कर्व शिफ्ट्स. एग्रीगेट डिमांड कर्व कब शिफ्ट करेगा, मतलब ऊपर की तरफ जाएगा या नीचे की तरफ जाएगा. अभी हम एक ही कर्व में मूव कर रहे थे, अब हम ऊपर जा रहे हैं या नीचे जा रहे हैं. इफ यू आर गोइंग अप और डाउन, इट विल बी बिकॉज ऑफ चेंज इन द कंपोनेंट्स. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड व्हाट विल बी द कंपोनेंट्स व्हिच विल अफेक्ट एग्रीगेट डिमांड और द एग्रीगेट एक्सपेंडिचर. एज आई हैव टोल्ड यू अर्लियर, you can read the definition. The total expenditure on goods on gross domestic product undertaken in a given period of time by four sectors: households, business, government and foreign sectors.
सी प्लस आई प्लस जी प्लस नेट एक्सपोर्ट्स, कंजम्पशन, इन्वेस्टमेंट, गवर्नमेंट स्पेंडिंग एंड नेट एक्सपोर्ट्स। ये चार रीजंस की वजह से एग्रीगेट एक्सपेंडिचर कर्व या तो ऊपर की तरफ शिफ्ट करेगा या नीचे की तरफ। कौन से चार इंडिकेटर है? कंजम्पशन, इन्वेस्टमेंट, गवर्नमेंट एंड नेट एक्सपोर्ट्स। दिस विल शिफ्ट द एग्रीगेट डिमांड कर्व इधर अपवर्ड्स और डाउनवर्ड्स। और मूव किसकी वजह से करेगा? द एग्रीगेट, देयर इज अ मूवमेंट इन द एग्रीगेट डिमांड कर्व ड्यू टू चेंज इन द प्राइस लेवल। अगर प्राइस लेवल बढ़ेगा तो डिमांड कम हो जाएगी, अगर प्राइस लेवल कम हो जाएगा तो डिमांड बढ़ जाएगी। So if our aggregate expenditure on gross domestic product undertaken in the given period of time for four sectors, household, business, government and foreign sectors, this is called aggregate demand. I do hope this is quite clear to you. Now let us move further. Let us understand what is the aggregate supply. Aggregate supply hume batata hai ek country ke andar total output kitna hai. That is total value of goods and services produced in the economy. एक इकोनॉमी के अंदर गुड्स और सर्विसेज कितनी प्रोड्यूस हुई है, एग्रीगेट डिमांड या एग्रीगेट एक्सपेंडिचर हम बता रहे थे गुड्स और सर्विस के ऊपर एक्सपेंडिचर कितना है, कितना खर्चा किया गया है गुड्स और सर्विसेज के ऊपर। बट इन एग्रीगेट सप्लाई वी आर टॉकिंग अबाउट कितना प्रोड्यूस किया है, टोटल अमाउंट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस इन द इकोनॉमी। इट इज ऑल्सो नोन एज टोटल आउटपुट विच इज रिप्रेजेंटेड बाय वाई। इसको हम Y से डिनोट करते हैं और एग्रीगेट डिमांड के फंक्शंस कंपोनेंट्स थे कंजम्पशन, गवर्नमेंट स्पेंडिंग, इन्वेस्टमेंट, नेट एक्सपोर्ट्स एंड गवर्नमेंट। एग्रीगेट सप्लाई के अंदर वी इंक्लूड Y। Y इज द इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ आउटपुट। आउटपुट कितना होगा, मतलब हाउ मच वी आर प्रोड्यूसिंग। आई होप इट इज क्वाइट क्लियर। Aggregate demand curve we saw is downward sloping, it is negatively related to price. Iska price ke sath ulta relation hota hai aggregate demand ka, but aggregate supply ka seedha relation hota hai. It is positively related to the output level. As you can see the diagrams on the right hand side, that aggregate supply curve is upward sloping and aggregate demand curve is downward sloping. Now aggregate demand, aggregate supply curve shifts due to three reasons. That is expected inflation, which we call rise in the price level. अगर price level बढ़ जाए उसकी वजह से, price shocks या फिर output के अंदर कोई भी gap होगा जिसकी वजह से हमारा aggregate supply curve shift कर जाएगा। Shift मतलब ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ अपना curve change कर देगा। This is aggregate supply curve. Now let us talk about equilibrium level. किस पॉइंट पे एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई इक्वल हो, द पॉइंट एट विच इक्विलिब्रियम लेवल डिटरमाइंस द पॉइंट एट विच एग्रीगेट डिमांड इज एग्जैक्टली इक्वल टू द एग्रीगेट आउटपुट और वी कैन से एग्रीगेट सप्लाई। इसके दो अप्रोचेस हैं। एक अप्रोच एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई अप्रोच। एट द इक्विलिब्रियम लेवल ए डी विल बी इक्वल्स टू वाई और ए डी के कॉम्पोनेंट्स थे सी प्लस आई प्लस जी प्लस नेट एक्सपोर्ट्स इक्वल्स टू वाई। एज यू कैन सी द डायग्राम ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, एग्रीगेट डिमांड कर्व और एग्रीगेट सप्लाई कर्व जहां पर इक्वल है हम उसको बोल रहे हैं इक्विलिब्रियम पॉइंट। ई पॉइंट पर ए डी और ए एस डिमांड और सप्लाई एग्रीगेट इक्वल। एग्रीगेट सप्लाई कर्व हमेशा 45 डिग्री लाइन होगा बिकॉज ये वाई के इक्वल होता है। वाई होती है हमारी इनकम। इनकम को या तो हम कंज्यूम कर लेते हैं या हम सेव करें। इधर वी कंज्यूम आर इनकम और वी सेव इट। सो देयरफॉर एग्रीगेट सप्लाई कर्व इज ऑलवेज 45 डिग्री लाइन। And then there is curve which is aggregate demand curve. Aggregate demand curve is the point at which aggregate demand curve and aggregate supply curve will intersect each other. It will called E or the point of equilibrium. So equilibrium level first approach, जो first method है हमारा जिससे हम will find out, that is the point at which aggregate demand is equals to aggregate supply. Now let us look if the aggregate demand or aggregate supply में कोई भी disequilibrium हुआ, मतलब अगर ये दोनों match ना करते हुए, if they both will not match, they will affect the inventory level. जो भी हमारी production हुई हुई है उसके ऊपर effect आएगा, which will affect the price level in the end.
फॉर एग्जाम्पल इफ द एग्रीगेट डिमांड विल बी मोर देन एग्रीगेट सप्लाई. अब किसी भी चीज की जब डिमांड ज्यादा होती है सप्लाई से तो उससे क्या होगा? इफ द डिमांड विल बी मोर देन सप्लाई इन्वेंट्रीज विल रन आउट ऑफ द स्टॉक. जो भी प्रोड्यूसर्स ने अमाउंट प्रोड्यूस करके रखा होगा वो कम होता जाएगा. एंड इट मतलब फॉर एग्जाम्पल प्रोड्यूसर ने सप्लाई कर रखा है 100 एंड जो डिमांड है वो है 200. अब जो 100 का शॉर्टेज है उसकी वजह से क्या होगा? इन्वेंट्रीज विल रन आउट ऑफ द स्टॉक. जो भी स्टॉक पड़ा है वो खत्म होता जाएगा. डिमांड ज्यादा है सप्लाई कम. दिस डिसइक्विलिब्रियम और दिस मच गैप बिटवीन एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई की वजह से क्या होगा? इट विल रिड्यूस इन्वेस्टमेंट इन्वेंट्रीज. और अगर हमारी एग्रीगेट सप्लाई ज्यादा है और एग्रीगेट डिमांड कम है. अब हम सप्लाई तो कर रहे हैं फॉर एग्जाम्पल 250 बट डिमांड है सिर्फ 100. अगर सप्लाई कर रही है 250 और डिमांड सिर्फ 200 है तो उसकी वजह से क्या होगा? प्रोड्यूसर जो होगा वो ओवर सप्लाई कर रहा है प्रोडक्ट का, दैट इज बाय 150. तो इन्वेंट्री बढ़ती जाएंगी स्टॉक से. सो देयरफॉर एग्रीगेट सप्लाई और एग्रीगेट डिमांड के हिसाब से इक्विलिब्रियम लेवल पे दोनों इक्वल होने चाहिए. सो दैट इन्वेंट्रीज जो हो बैलेंस हो, मतलब ना तो ओवर प्रोडक्शन हो, ना हम ज्यादा प्रोड्यूस करें और ना हम कम प्रोड्यूस करें. दूसरी अप्रोच जो कहती है वो कहती है सेविंग्स एंड इन्वेस्टमेंट अप्रोच. सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट अप्रोच स्टेट्स दैट एग्रीगेट डिमांड इज इक्वल्स टू एग्रीगेट सप्लाई. एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई इक्वल हो. लेट अस कंसिडर द इकोनॉमी इज क्लोज्ड. अगर इकोनॉमी क्लोज्ड है, उसका कोई भी ओपन, मतलब ओपन इकोनॉमी नहीं है, हम एक्सपोर्ट्स इंपोर्ट नहीं कर रहे, गवर्नमेंट को इंक्लूड नहीं कर रहे, तो एडी इक्वल्स टू होगा सिर्फ सी प्लस आई के, कंजम्पशन या फिर इन्वेस्टमेंट, विच इज इक्वल्स टू ए एस. ए एस होता है हमारा एग्रीगेट सप्लाई विच इज इक्वल्स टू इनकम. एज आई टोल्ड यू बिफोर, इनकम को या हम कंज्यूम करेंगे या हम सेव करेंगे. सो इन्वेस्टमेंट और सेविंग अप्रोच अगर हम फॉर्मूले के अकॉर्डिंग निकाले, विल गेट इन्वेस्टमेंट इज इक्वल्स टू सेविंग्स. इन्वेस्टमेंट और सेविंग्स इक्वल हो जाएंगे. तो इक्विलिब्रियम लेवल दो तरह की है. फर्स्ट इक्विलिब्रियम लेवल इज अ पॉइंट एट विच एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई कर्व इक्वल है. दूसरा सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट अप्रोच, जहाँ पे इन्वेस्टमेंट इज इक्वल्स टू सेविंग्स है. हम ये फर्स्ट क्लास में भी पढ़ चुके हैं, बट लेट अस रिवाइज वंस अगेन फॉर आर फर्दर कॉन्सेप्ट. पहली अप्रोच एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई अप्रोच, जहाँ पे ए डी इक्वल्स टू ए एस. एंड सेकेंड अप्रोच इज सेविंग्स एंड इन्वेस्टमेंट अप्रोच, अ पॉइंट एट विच इन्वेस्टमेंट और सेविंग्स इक्वल होंगे. आई होप इट इज क्लियर. Now let us talk about income is equals to consumption plus savings. Income को या तो हम consume करते हैं और either we save. या तो पैसे को खर्च कर दोगे या फिर उसको जोड़ कर रख लोगे, तो consumption या फिर savings. Consumption अगर हम करेंगे तो consumption के अंदर दो concepts है और savings में दो concept है. एक होता है average propensity to consume, APC. Average propensity to consume, the ratio of consumption to income. अगर हम जितना कंज्यूम कर रहे हैं डिवाइड कर देंगे अपनी इनकम से तो हमारे पास आ जाएगा ए पी सी, दैट इज एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम. मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम रेफर्स टू रेशियो ऑफ चेंज इन कंजम्पशन टू चेंज इन इनकम. जो भी हमारी कंजम्पशन में चेंज हो रहा है उसको डिवाइड करेंगे जो इनकम में चेंज हो रहा है. फॉर एग्जाम्पल जितना हम कंज्यूम कर रहे हैं उसको हम ले 100 और जितना हम अर्न कर रहे हैं उसको हम ले 500. तो ए पी सी हुआ 100 डिवाइडेड बाय 500. APC हुआ 100 डिवाइडेड बाय 500. Now let us assume अगर हमारी इनकम 100 से बढ़कर 200 हो जाए और जितना हम कंज्यूम कर रहे हैं दैट इज 50 से लेके वो 80 हो जाए. 50 से 80 हो रही है कंजम्पशन और हमारी इनकम बढ़ रही है 100 से 200. तो चेंज इन कंजम्पशन होगा 80 माइनस 50, दैट इज 30 डिवाइडेड बाय 100. 100 कैसे आया? 200 माइनस 100. सो 30 डिवाइडेड बाय 100 जो होगा वो हमारा एम पी सी है.
एपीसी में हम सी कंजम्पशन को डायरेक्टली इनकम से डिवाइड कर देते हैं, और एमपीसी में हम चेंज फाइंड आउट करते हैं, डिफरेंस निकालते हैं, जितना भी कंजम्पशन में चेंज हुआ है या कंजम्पशन में फर्क आया है और इनकम में फर्क आया है, दैट इज एमपीसी। एपीसी इज द रेशियो ऑफ सेविंग्स एंड इनकम। कंजम्पशन की रेशियो, मतलब अगर हम सी को डिवाइड करें वाई से तो वो होगी हमारी एपीसी, अगर हम एस को डिवाइड करें वाई से तो ये होगी एपीएस, दैट इज एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम। कि इंडिविजुअल, अगर कोई भी एक बंदा कितनी इनकम में से कितना सेव कर रहा है या फिर कितना कंज्यूम कर रहा है, ये हमको एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम और एवरेज प्रोपेंसिटी टू सेव बताता है। मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम इज द रेशियो ऑफ चेंज इन सेविंग्स टू चेंज इन इनकम। इफ द इनकम लेवल इंक्रीजेस देन अकॉर्डिंगली सेविंग्स भी इंक्रीज होंगी। अगर हमारी इनकम बढ़ जाए तो इट विल अफेक्ट द चेंज इन सेविंग्स। तो चेंज इन सेविंग्स इज डिवाइडेड बाय चेंज इन इनकम इज इक्वल्स टू एमपीएस, दैट इज मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम। फॉर एग्जाम्पल, इफ आर इनकम इंक्रीजेस बाय 100 to 200 एंड सेविंग्स इंक्रीजेस फ्रॉम 20 to 50, सेविंग इंक्रीजेस फ्रॉम 20 to 50, सेविंग्स बढ़ी है 20 से लेके 50 और इनकम बढ़ी है 100 से 200, तो इनकम में कितना चेंज आया 100, सेविंग्स में कितना चेंज आया 30, इफ वी डिवाइड 30 बाय इनकम दैट इज 100, विल गेट एमपीएस। एपीसी एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, कंजम्पशन अपॉन इनकम, एमपीएस चेंज इन कंजम्पशन डिवाइडेड बाय चेंज इन इनकम, एपीएस दैट इज एवरेज प्रोपेंसिटी टू सेव, सेविंग्स डिवाइडेड बाय इनकम, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव, चेंज इन सेविंग्स डिवाइडेड बाय चेंज इन इनकम। द रिलेशनशिप बिटवीन एपीसी एमपीसी, एपीसी एपीएस, एपी एमपीसी एंड एमपीएस, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम और सेव का रिलेशन है, दोनों को अगर हम प्लस कर देंगे इट विल कम इक्वल्स टू 1। एमपीसी और एपीसी का रिलेशन है, अगर हम दोनों को प्लस कर देंगे इट विल बिकम इक्वल्स टू 1। सो आई होप इट इज क्वाइट क्लियर। एपीसी इज द रेशियो ऑफ कंजम्पशन अपॉन सेविंग्स। अगर हम कंजम्पशन को सेविंग से इनकम से डिवाइड कर देंगे विल गेट एपीसी, चेंज इन कंजम्पशन डिवाइडेड बाय चेंज इन इनकम इक्वल्स टू एमपीएस, सेविंग्स डिवाइडेड बाय इनकम एपीएस, चेंज इन सेविंग्स डिवाइडेड बाय चेंज इन इनकम इज मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव, दैट इज एमपीएस। सो लेट्स मूव फर्दर। अब हम बात करते हैं कंजम्पशन फंक्शन की। कंजम्पशन हुई वट एवर द हाउस होल्ड कंज्यूम। फॉर एग्जाम्पल, आप जो भी कंज्यूम करोगे या आप जिस जिस गुड से भी आपकी डिमांड सेटिस्फाई होती है या सेटिस्फैक्शन मिलती है उसको हम कंजम्पशन बोलते हैं। तो हाउस होल्ड कंज्यूम करते हैं, कंजम्पशन इज पॉजिटिवली रिलेटेड टू इनकम। कंजम्पशन पॉजिटिवली रिलेटेड होगी इनकम से। फॉर एग्जाम्पल, इफ योर इनकम इज इंक्रीजिंग फ्रॉम 100, 200, 300, इनकम अगर बढ़ जा रही है, जितनी आय आ रही है तो उसके अकॉर्डिंग जितनी खपत होगी वो भी बढ़ेगी, दैट इज कंजम्पशन भी बढ़ेगी। कंजम्पशन और इनकम का पॉजिटिव रिलेशन है, अगर इनकम बढ़ेगी तो कंजम्पशन भी बढ़ेगी। बट एक और तरह की कंजम्पशन होती है, दैट इज ऑटोनॉमस कंजम्पशन। देयर इज अनदर टाइप ऑफ कंजम्पशन व्हिच इज नोन एज ऑटोनॉमस कंजम्पशन। ऑटोनॉमस कंजम्पशन इज द कंजम्पशन व्हिच एग्जिस्ट एज द इनकम लेवल becomes zero, there is there even then a consumer consumes. If your income level becomes zero, will your consumption becomes zero? अगर आपकी आय जो है वो zero हो जाएगी या शून्य होगी तो उसकी वजह से क्या आपकी जो खपत होगी वो भी शून्य हो जाएगी? ऐसा possible है? No, it is not possible. So even if some of you must not be earning, may not be earning, still your consumption is not zero, even if your income is zero. जिस लेवल पर इनकम जीरो है और कंजम्पशन जीरो नहीं है, कंजम्पशन पॉजिटिव है, उसको हम बोलते हैं ऑटोनॉमस कंजम्पशन। द पॉइंट एट विच इनकम इज जीरो बट कंजम्पशन इज नॉट जीरो, कंजम्पशन इज देयर, वी कॉल इट
ऑटोनॉमस कंजम्पशन, और दूसरी तरह की कंजम्पशन होती है इंड्यूस्ड कंजम्पशन. इंड्यूस्ड कंजम्पशन इज अ कंजम्पशन विच इज पॉजिटिवली रिलेटेड टू इनकम. अगर इनकम बढ़ेगी तो कंजम्पशन भी बढ़ेगी. और ऑटोनॉमस कंजम्पशन कहता है अगर इनकम जीरो होगी तो फिर भी हम कंज्यूम करेंगे. एज यू कैन सी द डायग्राम ऑन द राइट साइड, जो सी है वो हमें बता रहा है कंजम्पशन, जो वाई है वो हमें बता रहा है इनकम. एट पॉइंट बी देयर इज अ पॉइंट ऑफ ब्रेक इवन विच मीन्स कंजम्पशन इक्वल्स टू इनकम. इनकम और कंजम्पशन लेवल बी पॉइंट पर इक्वल है, दैट इज कॉल्ड ब्रेक इवन पॉइंट. द पॉइंट एट विच इनकम इज इक्वल्स टू कंजम्पशन इज ब्रेक इवन पॉइंट. जिस लेवल पर कंजम्पशन अकर होगी इवन इफ द इनकम इज जीरो, अगर इनकम जीरो भी है तब भी अगर हम कंज्यूम कर रहे हैं तो उसको हम बोलेंगे ऑटोनॉमस कंजम्पशन. इंड्यूस कंजम्पशन इज अ कंजम्पशन विच अकर्स एज द इनकम इंक्रीजेस, कंजम्पशन इंक्रीजेस. इनकम बढ़ रही है तो हम कंज्यूम भी ज्यादा कर रहे हैं. तो कंजम्पशन फंक्शन का फॉर्मूला हुआ सी डैश प्लस बी वाई. द फॉर्मूला ऑफ कंजम्पशन फंक्शन इज सी डैश प्लस बी वाई. सी डैश का मतलब है ऑटोनॉमस कंजम्पशन, बी मीन्स एमपीसी. एमपीसी वॉज द चेंज इन कंजम्पशन ड्यू टू चेंज इन इनकम मल्टीप्लाइड बाई इनकम. मैंने बताया था कंजम्पशन दो तरह की है, ऑटोनॉमस कंजम्पशन और इंड्यूस कंजम्पशन. ऑटोनॉमस कंजम्पशन तो उसको हम डिफाइन करेंगे सी डैश, इनकम विच कंजम्पशन विच एग्जिस्ट इवन इफ द इनकम लेवल इज जीरो. और B into Y, it is induced consumption, मतलब consumption बढ़ रही है जैसे जैसे income बढ़ेगी. तो ये change हमको बताता है MPC, marginal propensity to consume. I hope it is quite clear. Let us move further with the savings function. अभी हमने discuss किया था कि हम income को या तो consume करेंगे या हम सेव करेंगे, या तो हम उसको जोड़ लेंगे या हम उसकी खपत कर लेंगे. इफ वी आर सेविंग इट, द अमाउंट वी सेव इज इक्वल टू इनकम माइनस कंजम्पशन. जितना हमने सेव किया था वो डिपेंड करेगा कि हमने इनकम में से कंज्यूम कितना किया था. That is income minus consumption. What is the difference between income and consumption gives us savings. Savings is directly proportional to income. As the income level increases, person tendency to save increases. जैसे जैसे income बढ़ेगी वैसे वैसे उसकी जोड़ने की शक्ति भी और बढ़ती जाएगी. तो saving function equals to हो गया S is equals to income minus consumption. Consumption का अभी हमने पीछे function देखा है C dash plus BY. तो C dash plus BY को हम add कर देंगे इस equation के अंदर, तो Y minus C dash minus BY. Savings को हम अगर solve करेंगे तो हमारा saving function आ गया minus C dash plus 1 minus BY. 1 minus BY minus C dash plus 1 minus BY. C dash क्या हुआ, वही autonomous consumption, जो consumption exist करी even if income level 0 है. 1 minus B. अभी in this previous section we have discussed the relationship between MPC MPS equals to 1. We saw the relationship between MPC marginal propensity to consume plus marginal propensity to save is equals to 1. So यहाँ पर 1 minus B जो है it is 1 minus MPC, that is marginal propensity to consume. वन, अगर वन को माइनस करेंगे एमपीसी में से विल गेट मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव. सो सेविंग फंक्शन इक्वल्स होता है सी माइनस सी डैश प्लस एमपीएस इनटू वाई. सेविंग हमेशा पॉजिटिवली रिलेटेड है इनकम के साथ. ऐसा नहीं होगा कि हम इनकम हमारी जीरो है हम फिर भी कुछ सेव करेंगे, इट इज नॉट पॉसिबल. So saving is directly related to income. As the income level increases, the savings also increases. अगर आप अपनी right side पे जो diagram देखेंगे, if you see the diagram on your right side, you can see saving function हमारा हो गया 45 degree line y. फिर हमारा consumption function है जहाँ पे dis savings और savings लिखा है. Dis saving का मतलब हुआ
ऑटोनॉमस कंजम्पशन है. ऑटोनॉमस कंजम्पशन एग्जिस्ट व्हेन इनकम लेवल इज जीरो. सो बिफोर पॉइंट एज यू कैन सी डिस सेविंग्स एंड सेविंग्स, जहां पे वाई और सी इंटरसेक्ट करेंगे उसको हम बोल रहे थे ब्रेक इवन पॉइंट. तो ब्रेक इवन पॉइंट के पहले जो होगी वो डिस सेविंग्स और ब्रेक इवन पॉइंट के बाद जो होगी वो सेविंग्स. विद द हेल्प ऑफ इनकम एंड कंजम्पशन कर्व हम नीचे की कर्व ड्रॉ कर सकते हैं. जो नीचे का कर्व है वो है सेविंग कर्व. सेविंग कर्व डायरेक्टली प्रोपोर्शन टू इनकम. अगर हमारी इनकम बढ़ रही है देन सेविंग्स विल कॉरेस्पॉन्डिंगली इंक्रीज. आई डू होप सेविंग फंक्शन इज क्लियर. लेट अस मूव फर्दर. Investment function. As you know, we have been discussing from 2 days. LM curve के अंदर हमने discuss किया था कि money को हम demand करते हैं for 3 reasons: transaction motive, precautionary motive, speculative motive. Because when we are demanding for speculative motive, income was related, investment was related with rate of interest. जितना रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा होगा विल इन्वेस्ट लेस एंड जितना रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा वी इन्वेस्ट मोर. एंड व्हाई इट इज सो, ऐसा क्यों था कि रेट ऑफ इंटरेस्ट जो ज्यादा था वी वर इन्वेस्टिंग मोर, वी वर इन्वेस्टिंग लेस एंड व्हेन द रेट ऑफ इंटरेस्ट वाज लेस वी वर इन्वेस्टिंग मोर. बिकॉज जितना ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा जो प्राइवेट इन्वेस्टर्स हैं, दैट इज जो बिजनेसमैन है, उनको अलग अलग ऑप्शंस मिलेंगे. दे विल गेट अनदर ऑप्शन विच इज मोर प्रॉफिटेबल दैन इन्वेस्टिंग मनी इन वन सोर्स. सो बिकॉज ऑफ दैट अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा है किसी और इन्वेस्टमेंट में तो वो दूसरी स्पेक्युलेट करेंगे अपने मनी को रादर दैन इन्वेस्टिंग. इन्वेस्टिंग का मतलब क्या होता है? इन्वेस्टमेंट मीन्स द रियल इन्वेस्टमेंट विच एज एग्जिस्टिंग स्टॉक ऑफ कैपिटल इन द इकोनॉमी. जो हमारे कैपिटल में स्टॉक को ऐड करे. इफ आवर स्टॉक ऑफ कैपिटल इंक्रीजेस इट्स कॉल्ड इन्वेस्टमेंट. इन्वेस्टमेंट किस तरह की हो सकती है? हो सकता है हमने प्लांट मशीनरी परचेज कर ली, कंस्ट्रक्शन ऑफ पब्लिक वर्क्स लाइक डैम्स, रोड्स, बिल्डिंग एक्सेट्रा. इन्वेस्टमेंट में भी प्राइवेट इन्वेस्टमेंट और पब्लिक इन्वेस्टमेंट. इन्वेस्टमेंट में भी प्राइवेट इन्वेस्टमेंट और पब्लिक इन्वेस्टमेंट. इन्वेस्टमेंट दो तरह की बंदे कर सकते हैं, गवर्नमेंट भी कर सकती है और प्राइवेट इन्वेस्टर्स बिजनेसमैन भी कर सकते हैं. अगर गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट कर रही है तो पब्लिक इन्वेस्टमेंट, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट हो रही है तो मतलब बिजनेस इन्वेस्ट कर रहे हैं तो वो हो गई प्राइवेट इन्वेस्टमेंट. प्रॉफिट मोटिव किस में इन्वॉल्व हुआ? प्राइवेट इन्वेस्टमेंट और पब्लिक इन्वेस्टमेंट. प्राइवेट इन्वेस्टमेंट. इन्वेस्टमेंट रेफर्स टू चेंज इन द स्टॉक ऑफ कैपिटल, या फिर हम एडिशन कर दें कोई स्टॉक ऑफ कैपिटल. पहले मेरे पास 5 मशीनरी थी, नाउ वी आर हैविंग 6, तो दिस इज इन्वेस्टमेंट. इन्वेस्टमेंट इंक्लूड्स न्यू प्लांट एंड इक्विपमेंट, कंस्ट्रक्शन ऑफ पब्लिक वर्क्स लाइक डैम्स, रोड्स, बिल्डिंग एक्सेट्रा. इन्वेस्टमेंट में भी प्राइवेट इन्वेस्टमेंट और पब्लिक इन्वेस्टमेंट. अब इन्वेस्टमेंट भी दो तरह की है, दैट इज इंड्यूस इन्वेस्टमेंट एंड ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट. इंड्यूस इन्वेस्टमेंट इज द इन्वेस्टमेंट विच चेंजेस एज द इनकम लेवल चेंजेस. अगर हमारा इनकम लेवल मूव अप हुआ, इनकम बढ़ गई, तो हमारा इन्वेस्टमेंट भी बढ़ रही है, उसको हम बोलते हैं इंड्यूस इन्वेस्टमेंट. ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट इनकम से रिलेटेड नहीं होती बट इट अकर्स. ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट कौन करता है? गवर्नमेंट करती है ज्यादातर, क्योंकि इसके अंदर कोई प्रॉफिट मोटिव कंसिडर नहीं किया जाता. इट नॉट डिपेंड्स अपॉन इनकम. फॉर एग्जाम्पल, बिल्डिंग डैम्स, बिल्डिंग रोड्स, बिल्डिंग एंड बिल्डिंग्स, जो भी रीजन है ये इनकम से रिलेटेड नहीं है गवर्नमेंट के हिसाब से, तो ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट. Induce investment, investment which increases as the income level increases. अगर income level बढ़ रहा है और investment increase हो रही है, we call it induced investment. Investment का मतलब हुआ change in the stock of capital in the economy. जो भी capital का stock change हो रहा है economy में, we refers to as investment.
इन्वेस्टमेंट दो तरह की है, इंड्यूस इन्वेस्टमेंट एंड ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट. ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट रेफर्स टू द इन्वेस्टमेंट विच इज नॉट डिपेंडेंट अपॉन इनकम लेवल, यूजुअली डन बाय गवर्नमेंट एंड प्रॉफिट मोटिव इज नॉट इन्वॉल्व. इसमें कोई प्रॉफिट मोटिव नहीं होता, फॉर एग्जाम्पल डैम्स, बिल्डिंग्स, रोड्स एक्सेट्रा. इंड्यूस इन्वेस्टमेंट जो मशीनरी परचेज किया, लैंड ने परचेज किया बिजनेसेस ने, ये होगी इंड्यूस इन्वेस्टमेंट. मतलब इनकम लेवल इंक्रीजेस तो हमारी इन्वेस्टमेंट भी इंक्रीज कर जाएगी. आई होप इट इज क्लियर. अब देखते हैं फैक्टर्स विच अफेक्ट इन्वेस्टमेंट फंक्शन. द फैक्टर्स विच आर अफेक्टिंग इन्वेस्टमेंट फंक्शन. इन्वेस्टमेंट, इफ समवन इज इन्वेस्टिंग मनी और पुटिंग मनी इन अ पर्टिकुलर फंक्शन, क्या पर्टिकुलर एरिया, अगर किसी ने भी पैसे लगाए एक पर्टिकुलर एरिया में, तो उसके फैक्टर्स या रीजंस क्या होंगे. फर्स्ट रीजन, मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल. मार्जिनल एफिशिएंसी मींस एक्सपेक्टेड प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ कैपिटल एसेट, कि एंड में जाके इसके कितना प्रॉफिटेबल होगा. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू आर स्पेंडिंग लेट्स से 1 लाख रुपीज, एंड 1 लाख रुपीज अगर किसी जगह पे लगाओगे तो यही सोच कर लगाओगे ना कि आने वाले टाइम के अंदर उससे प्रॉफिट ज्यादा हो. इफ वी आर कंसिडरिंग कि प्रॉफिट बाद में कितना होगा, वी कॉल इट मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल. मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल रेफर्स टू एक्सपेक्टेड प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ अ कैपिटल एसेट. केन्स डिफाइन मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ अ कैपिटल एज द हाइएस्ट रेट ऑफ रिटर्न ओवर कॉस्ट एक्सपेक्टेड फ्रॉम द एडिशनल यूनिट ऑफ कैपिटल एसेट्स ड्यूरिंग इट्स लाइफ टाइम. जितनी भी कॉस्ट है, सपोज 1 लाख रुपीज कॉस्ट है, वी आर एक्सपेक्टिंग कि आने वाले टाइम में उसकी वैल्यू ज़्यादा हो या उसकी प्रॉफिटेबिलिटी ज़्यादा हो. अगर हम ये प्रॉफिटेबिलिटी कंसिडर कर रहे हैं, दैट इज मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल. Second factor which affect the investment function is the rate of interest. As we have learned in speculative motive, जब हमने money demand पढ़ा था कि money को demand करते हैं 3 reason की वजह से, transactory motive, precautionary motive and speculative motive. Speculative motive में ऐसा होता है, if the rate of interest increases, investment decreases, and if the rate of interest decreases, the investment increases. मतलब अगर rate of interest कम होगा तो हम investment बढ़ा देंगे. Business को, business जो भी person है उनको, investors को, या मतलब एक opportunity में invest करना ज़्यादा easy लग रहा है क्योंकि rate of interest कहीं और का ज़्यादा नहीं है. But अगर कहीं rate of interest और कहीं ज़्यादा मिल रहा है, तो business या investors जो हैं, they'll invest that money जहाँ पे rate of interest ज़्यादा है. तो फिर वो land, building, machinery purchase नहीं करेंगे या कम करेंगे. Therefore, rate of interest और investment negatively related है. अगर rate of interest ज़्यादा तो investment कम, अगर rate of interest कम तो investment ज़्यादा. If you can see this diagram, when the rate of interest was 10, the volume of investment was 10. And when the rate of interest reduced from 10 to 6, the volume of investment increases from 10 to 50. 10 था तो हम invest कर रहे थे 10, और जब हमारी rate of interest 6 हो गया तो हम invest कर रहे 50. तो ये जो increase या decrease है, this रिफ्लेक्ट्स के इन्वेस्टमेंट कर्व जो होगा वो डाउनवर्ड स्लोपिंग होगा जब भी हम रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ लेंगे. द रिलेशनशिप बिटवीन रेट ऑफ इंटरेस्ट एंड इन्वेस्टमेंट इज नेगेटिवली रिलेटेड. आई होप इट इज क्वाइट क्लियर. लेट अस रिवाइज वंस कंजम्पशन फंक्शन. और ये इक्विलिब्रियम लेवल पे देयर इज अ पॉइंट व्हेन दो इक्विलिब्रियम कंडीशन थी. First, aggregate demand is equals to aggregate supply. A point where aggregate demand or aggregate supply equal होंगे, उसको हम equilibrium position बोलेंगे. Aggregate demand के 4 components थे, consumption, investment, government spending plus net exports equals to Y होगा, तो हमारा aggregate demand equal होगी aggregate supply के. अगर हम लेफ्ट साइड पे कर्व देखें तो E पॉइंट जो रिफ्लेक्ट कर रहा है वो हमें बता रहा है वहां पे Y जो है इक्वल है AD के.
अगर हम ई से पहले देखें, ई से पहले क्या होगा, हमारी एग्रीगेट डिमांड ज्यादा है और एग्रीगेट सप्लाई कम है. अगर डिमांड ज्यादा है सप्लाई कम है तो प्रोडक्शन जितनी भी हुई है गुड्स एंड सर्विसेज की वो कम होती जाएगी. फॉर एग्जाम्पल, एक प्रोड्यूसर ने 100 यूनिट ऑफ गुड्स प्रोड्यूस करके रखे थे, बट डिमांड कितनी है 200. सो एवरीथिंग विल बी कंज्यूम्ड, देयरफॉर इन्वेंट्री जो स्टॉक है वो निल हो जाएगा या फिर कम होता जाएगा. सिमिलरली, इफ द एग्रीगेट सप्लाई इज मोर देन एग्रीगेट डिमांड, अगर सप्लाई ज्यादा है और डिमांड कम है, तो डिमांड हो रही है फॉर एग्जाम्पल ओनली 100 और सप्लाई है 1000. सप्लाई 1000 है, डिमांड 100 है, तो क्या होगा, प्रोड्यूसर इज प्रोड्यूसिंग मोर एंड मोर यूनिट्स ऑफ गुड्स, बट जो हमारी डिमांड है वो कम है. इन्वेंट्रीज भर जाएंगी, इन्वेंट्रीज मतलब जहाँ पे हम सामान रखते हैं, इन्वेंट्रीज जो है वो भर जाएंगी स्टॉक ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज से. सो देयरफॉर ए डी और ए एस में अप्रोप्रिएट बैलेंस होना चाहिए. अगर प्रोड्यूसर इज प्रोड्यूसिंग 7 यूनिट और कंजम्पशन 6 यूनिट की है, तो धीरे धीरे वो भी 6 यूनिट्स पर ही आ जाएगा क्योंकि उसकी कंजम्पशन ही नहीं है. सिमिलरली, अगर कंजम्पशन जो है, एग्रीगेट डिमांड जो है वो 7 है और उसकी प्रोडक्शन जो है लेट से 3 है, तो वो धीरे धीरे अपनी प्रोडक्शन इंक्रीज कर लेगा 7 तक. सो इक्विलिब्रियम लेवल वो पॉइंट डिसाइड करता है जहाँ पे एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई इक्वल है. सेकेंड इक्विलिब्रियम अप्रोच इज अ पॉइंट वेयर सेविंग्स एंड इन्वेस्टमेंट आर इक्वल. सेविंग और इन्वेस्टमेंट इन इक्वल होंगी, उसके लिए एक डेरिवेशन है. एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई की इक्वल है. एग्रीगेट डिमांड में हम सिर्फ दो इंडिकेटर्स ले रहे हैं, कंजम्पशन और इन्वेस्टमेंट. गवर्नमेंट के अंदर गवर्नमेंट और नेट एक्सपोर्ट्स को हम नहीं ले रहे. और एग्रीगेट सप्लाई इक्वल्स टू वाई, इनकम इज ईदर कंज्यूम्ड और इज सेव्ड, तो कंजम्पशन से कंजम्पशन गॉट कैंसिल, इन द एंड वी गॉट इन्वेस्टमेंट इक्वल्स टू सेविंग्स. दिस इज द इक्विलिब्रियम लेवल. दो इक्विलिब्रियम लेवल, एग्रीगेट डिमांड इक्वल्स टू एग्रीगेट सप्लाई, सेकेंड इज द सेविंग इज इक्वल्स टू इन्वेस्टमेंट. देन वी सॉ इनकम इक्वल्स टू सेविंग्स प्लस कंजम्पशन. इनकम इक्वल्स टू सेविंग प्लस कंजम्पशन, इसके दो दो प्रॉपर्टीज है, एमपीसी प्लस एमपीएस इक्वल्स टू 1, एपीसी प्लस एपीएस इक्वल्स टू 1. एपीसी होता क्या है, एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, दैट इज रेशियो ऑफ कंजम्पशन डिवाइडेड बाय इनकम. अगर हम जितना हम कंज्यूम कर रहे हैं, जितनी हमारी खपत है, उसको हम अपनी आय से डिवाइड कर देंगे, विल गेट एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम. सिमिलरली, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, चेंज इन इनकम, चेंज इन कंजम्पशन डिवाइडेड बाय चेंज इन इनकम. एवरेज प्रोपेंसिटी टू सेव, सेविंग्स डिवाइडेड बाय इनकम. मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव, चेंज इन सेविंग्स डिवाइडेड बाय चेंज इन इनकम. नाउ लेट अस लुक कंजम्पशन फंक्शन. कंजम्पशन फंक्शन में हमने दो चीजें पढ़ी थी. वी टॉक अबाउट टू थिंग्स, दैट इज ऑटोनॉमस कंजम्पशन एंड इंड्यूस कंजम्पशन. ऑटोनॉमस कंजम्पशन वो कंजम्पशन जहाँ पे इनकम लेवल जीरो है. अ पॉइंट एट विच इनकम इज जीरो, स्टिल कंज्यूमर इज कंज्यूमिंग, इज कॉल्ड ऑटोनॉमस कंजम्पशन. देन इट्स इंड्यूस कंजम्पशन. इंड्यूस कंजम्पशन का मतलब अगर इनकम बढ़ रही है तो कंजम्पशन भी बढ़ेगी. एज द इनकम लेवल इंक्रीजेस, द कंजम्पशन ऑल्सो इंक्रीजेस. दिस इज डिस्क्राइब बाय इंड्यूस कंजम्पशन. देन ऑटोनॉमस कंजम्पशन, इवन इफ द इनकम इज जीरो, कंजम्पशन एग्जिस्ट. एज यू कैन सी ऑन द ग्राफ राइट हैंड साइड, बी जो पॉइंट है, इस पॉइंट पर इनकम और कंजम्पशन इक्वल है. बी पॉइंट से पहले सारी कंजम्पशन जो है वो ऑटोनॉमस कंजम्पशन है, मतलब इनकम जो है कम है, कंजम्पशन जो है ज्यादा है, तो ये सारी हमको बता रही है ऑटोनॉमस कंजम्पशन. बी पॉइंट के बाद जो भी ऊपर वहां पे इनकम लेवल इंक्रीजेस, तो कंजम्पशन भी इंक्रीज हो रही है. तो कंजम्पशन फंक्शन का फॉर्मूला है सी इक्वल्स टू सी डैश प्लस बी वाई. C equals to consumption equals to autonomous consumption plus marginal propensity to consume into income. Marginal propensity to consume refers to change in consumption due to change in income. Let us move further and discuss what is saving function. Saving function के अंदर हमने discuss किया, either the income is consumed or is saved, या तो हम income को, या तो हम अपनी आय को उसकी खपत कर लेंगे, या फिर हम उसको जोड़ के रख लेंगे. अगर हम उसको जोड़ रहे हैं, तो हम कितना अमाउंट जोड़ेंगे वो डिपेंड करता है कि हमने कितना अमाउंट कंज्यूम किया.
देयरफॉर वाई माइनस सी दैट इज इनकम माइनस कंजम्पशन. कंजम्पशन के अंदर हमने कंजम्पशन फंक्शन की इक्वेशन डाल दी, सी डैश प्लस बी वाई माइनस का साइन है तो सारा माइनस हो गया. सेविंग इक्वल्स टू माइनस सी डैश प्लस वन माइनस बी वाई. वन माइनस बी हुआ एम पी सी, एम पी सी वन माइनस एम पी सी इक्वल्स टू एम पी एस मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव. इफ वी सी द कर्व ऑन द राइट हैंड साइड, जिस पॉइंट पे इनकम और कंजम्पशन इक्वल है ब्रेक इवन पॉइंट, ब्रेक इवन पॉइंट पे डिस सेविंग्स होती है क्योंकि ऑटोनॉमस कंजम्पशन एग्जिस्ट करती है इवन इफ द इनकम इज जीरो, तो कुछ सेव तो कर नहीं पाएंगे. और जिस पॉइंट के बाद हमारी इनकम इंक्रीज करने लग जाती है कंजम्पशन से, उसके पॉइंट पे हम सेव करना शुरू कर देते हैं. तो वी कैन सी इन द ग्राफ जहाँ पे वाई वन पॉइंट है, वाई वन पॉइंट पे सेविंग्स जो है जीरो है, और वाई वन पॉइंट के बाद जो भी है सेविंग्स एग्जिस्ट करती है क्योंकि इनकम इंक्रीज कर रही है सेविंग से, कंजम्पशन से. इन्वेस्टमेंट फंक्शन, इन्वेस्टमेंट फंक्शन रेफर्स टू एडिशन इन द स्टॉक ऑफ एग्जिस्टिंग कैपिटल. जो भी हमारे पास एग्जिस्टिंग कैपिटल थी, फॉर एग्जाम्पल अभी हमारे पास अगर दो मशीनरी थी, अब हमारे पास तीन मशीनरी होगी, दिस इज इन्वेस्टमेंट. इन्वेस्टमेंट इंक्लूड्स न्यू स्टॉक्स एंड इक्विपमेंट्स, कंस्ट्रक्शन ऑफ पब्लिक वर्क्स लाइक डैम, रोड्स, बिल्डिंग एक्सेट्रा. इन्वेस्टमेंट में भी प्राइवेट इन्वेस्टमेंट और पब्लिक इन्वेस्टमेंट, या तो इन्वेस्टमेंट प्राइवेट होगी या पब्लिक होगी. पब्लिक होगी इट इज फॉर गवर्नमेंट, इट इज डन बाई गवर्नमेंट, मतलब जिसमें प्रॉफिट मोटिव ज्यादा इन्वॉल्व नहीं होगा, रादर देन प्रोवाइडिंग सर्विसेज और इम्प्रूविंग द वेलफेयर ऑफ द इकोनॉमी, तो वो इन्वेस्टमेंट फंक्शन. तो वो किस तरह की इन्वेस्टमेंट होगी? ऑटोनॉमस कंजम्पशन. अगर इनकम ज्यादा है और इन्वेस्टमेंट हो रही है ताकि प्रॉफिटेबल हो एंड में, तो वो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट. अब इन्वेस्टमेंट करने के दो रिस्क, दो फंक्शन, टू फैक्टर्स इफेक्टिंग द इन्वेस्टमेंट फंक्शन एंड मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल. मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल कहता है कि अगर मैं यहाँ पे 1 लाख लगा दूँ तो क्या चांसेस है कि एंड में, मतलब बाद में मेरे को 1 लाख से ज़्यादा प्रॉफिट होगा. दैट इज मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ प्रॉफिट कैपिटल रेफर्स टू द एक्सपेक्टेड प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ द कैपिटल एसेट. सेकेंड इज द रेट ऑफ इंटरेस्ट. रेट ऑफ इंटरेस्ट हमको स्पेकुलेटिव मोटिव जो हमने डिमांड फॉर मनी के अंदर डिस्कस किया था फर्स्ट क्लास के अंदर, जब हमने एलएम कर्व की बात करी थी और कल भी हमने मनी डिमांड की बात करी थी, तो स्पेकुलेटिव मोटिव कहता है अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा होगा तो इन्वेस्टमेंट कम होगी, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है तो हम इन्वेस्टमेंट ज्यादा करेंगे. इसकी वजह से रेट ऑफ इंटरेस्ट और इन्वेस्टमेंट में नेगेटिव रिलेशन है, मतलब उल्टा रिलेशन है, तो कर्व भी जो है डाउनवर्ड स्लोपिंग. जब हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट 10 था और जब हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट 6 हुआ, तो हमारी इन्वेस्टमेंट जो है 10 से 50 हो गई. बिकॉज ऑफ दिस इन्वेस्टमेंट कर्व इज डाउनवर्ड्स स्लोपिंग. नाउ लेट अस मूव फर्दर. एग्रीगेट डिमांड. एग्रीगेट डिमांड में मैंने अभी आपको बोला था कि हम कंजम्पशन और नेट एक्सपोर्ट्स को जीरो ले रहे हैं, बिकॉज अभी हम कंसिडर करें कि हमारी इकोनॉमी क्लोज है, हमारा बाहर से कोई रिलेशन नहीं है. तो एग्रीगेट डिमांड इक्वल्स टू हो गया सी डैश प्लस बी वाई प्लस इन्वेस्टमेंट्स. इक्विलिब्रियम लेवल पर क्या होगा? ए डी इक्वल्स टू वाई होगा. बट उससे पहले सी डैश और आई डैश, हम इन्वेस्टमेंट को भी सिर्फ ऑटोनॉमस ले रहे हैं, इंड्यूस इन्वेस्टमेंट कंसिडर ही नहीं कर रहे. तो ऑटोनॉमस वो इन्वेस्टमेंट जो बिल्कुल फ्लैट थी, इनकम से रिलेटेड ही नहीं थी, और सी डैश भी जो है वो इनकम से रिलेटेड नहीं है. जो भी इनकम से रिलेटेड नहीं होगा हम उसको ऑटोनॉमस एक्सपेंडिचर में डाल देंगे. Autonomous expenditure refers to the expenditure which is not affected by income. So Y is equals to autonomous expenditure plus BY. BY MPC into Y. अब इससे हम Y की value निकाल सकते हैं. Y is equals to हो गया 1 upon 1 minus B into autonomous expenditure. Now let us move further and discuss what is multiplier. As we started yesterday, वी टॉक्ड अबाउट क्रेडिट क्रिएशन, कि बैंक्स कितना क्रेडिट क्रिएट करते हैं. और जब हमने क्रेडिट क्रिएट किया था 10,000 का और हमने उसके अंदर रिजर्व रखा था अमाउंट का 10%, तो एंड के अंदर जाके हमने फाइंड आउट किया था कि जो हमारा डिपॉजिट है वो टोटल डिपॉजिट एंड में जाके बढ़ रहे हैं, वो हो रहे हैं 1 लाख. दिस वॉज पॉसिबल बिकॉज ऑफ सी आर आर रेशो.
सीआरआर रेशो हमको ये बताती है कि अमाउंट को अगर इतना परसेंट हमको रिजर्व करना और बाकी हम लेंड करना। तो ये लेंडिंग तब तक चलती जाती थी जब तक अमाउंट जीरो ना हो जाए। तो जब हम टोटल करते थे अपनी जो भी हमने अमाउंट ऑफ लोन दिया या टोटल डिपॉजिट्स दिया है, तो हमारे पास आ जाता था एंड में 10 लाख रुपये, 1 लाख रुपीज। ये जो 1 लाख है, ये जो 10,000 से 1 लाख हुआ, दिस इज मल्टीप्लायर। मल्टीप्लायर का कॉन्सेप्ट समझ आ गया? द अमाउंट विच इंक्रीज फ्रॉम 10,000 टू 1 लाख, दिस इज कॉल्ड मल्टीप्लायर, कि कितना अमाउंट क्रिएट हुआ है। तो इन्वेस्टमेंट इंक्रीजेस प्रोडक्टिव कैपेसिटी विच इन टर्न रेजेस द आउटपुट एम्प्लॉयमेंट एंड इनकम। इन्वेस्टमेंट जो है प्रोडक्टिव कैपेसिटी बढ़ा देती है। फॉर एग्जाम्पल, पहले हमारे पास मशीनरी थी 2, अब हमारे पास मशीनरी हो गई 3, जिसकी वजह से क्या होगा, आउटपुट बढ़ जाएगा। पहले हम जितना क्वांटिटी प्रोड्यूस कर रहे थे, अब हम उससे ज्यादा प्रोड्यूस करेंगे, एम्प्लॉयमेंट भी ज्यादा करेंगे और इनकम भी ज्यादा इनकर होगी। When investment increases by certain amount, aggregate income increases by the multiple of that investment. जैसे मैंने बोला था कि 10,000 से हमारी जो डिपॉजिट है वो 1 लाख हो गए, तो जब इन्वेस्टमेंट इंक्रीजेस होती है बाय सर्टेन अमाउंट, एग्रीगेट इनकम ऑल्सो इंक्रीजेस बाय द मल्टीपल ऑफ दैट इन्वेस्टमेंट। मल्टीपल ऑफ दैट इन्वेस्टमेंट 10 को मल्टीप्लाई किया 10,000 से, वी गॉट इट 1 लाख। तो मल्टीप्लायर का फॉर्मूला क्या हुआ, हम चेंज इन इनकम ड्यू टू चेंज इन इन्वेस्टमेंट। एक इन्वेस्टमेंट करने से इनकम कितनी चेंज हो रही है, अगर हम मशीनरी 2 की जगह 3 लगा रहे हैं, तो वो 3 करने से जो इनकम है फर्म की वो कितनी इंक्रीज हो रही है, ये बताएगा हमको मल्टीप्लायर। मल्टीप्लायर का फॉर्मूला हुआ चेंज इन इनकम डिवाइडेड बाई चेंज इन इन्वेस्टमेंट, विच मीन्स चेंज इन इनकम विच इज अकरिंग ड्यू टू चेंज इन इन्वेस्टमेंट। जब इन्वेस्टमेंट चेंज कर रहे हैं हम, तो इनकम पे कितना फर्क आ रहा है। एक तो ये फॉर्मूला हो गया। दूसरा फॉर्मूला जो है वो है 1/1 - MPC, 1/1 - MPC। ये अभी हमने जो पीछे एग्रीगेट डिमांड वाला किया है, इसके अंदर y = आया था 1/1 - B * A। ये 1/1 - B जो है, यही तो मल्टीप्लायर है। 1/1 - MPC = 1 - MPC होता है 1/MPS, क्योंकि MPC + MPS = 1 होता है। तो राइट साइड पे देखते हैं इनकम जनरेशन। अगर हमने इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट करी 100 की, तो इनकम इंक्रीज होगी 100 से। तो ये इंक्रीज इन कंजम्पशन, कंजम्पशन किससे इंक्रीज होगी, 75 से, क्योंकि लेट्स से 75% रिजर्व है, या फिर 75% जो है वो है एमपीसी। तो ऐसे ऐसे प्रोसेस गोज ऑन चलता रहेगा, और 100 से एंड में अमाउंट जाके 500 हो गया। कंजम्पशन कितनी हो गई, 400। 75 से 400 हो गई, 100 से सीधा 500 हो गई। इन्वेस्टमेंट कितनी करी थी 100 की, इंक्रीज इन इनकम हुआ 500। दिस इंक्रीज इन इनकम इज रिफ्लेक्टेड बाय मल्टीप्लायर। आई होप इट इज क्लियर। अब देखते हैं गवर्नमेंट सेक्टर। गवर्नमेंट सेक्टर इक्विलिब्रियम को कैसे अफेक्ट करता है। गवर्नमेंट सेक्टर अफेक्ट्स द इक्विलिब्रियम इन टू वेज। गवर्नमेंट जो है वो दो तरह से इक्विलिब्रियम लेवल को अफेक्ट करेगा। गवर्नमेंट का रोल क्या होता है, गवर्नमेंट का रोल है कि वो या तो गुड्स और सर्विसेज को परचेज कर ले, कुछ तो गुड्स एंड सर्विसेज वो भी कंज्यूम करेगा। दूसरा, ट्रांसफर्स प्रोवाइड करे। ट्रांसफर्स मीन्स हेल्थ एंड एजुकेशन सर्विसेज पे कितना गवर्नमेंट ने एक्सपेंड कर दिया, या फिर कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर एक्टिविटी पे गवर्नमेंट ने एक्सपेंडिचर किया, उसको हम इसके अंदर इंक्लूड करेंगे। सेकेंड होगा हमारा टैक्सेस। तो गवर्नमेंट जो है दो तरह से अफेक्ट करेगी इक्विलिब्रियम, या तो वो अपना एक्सपेंडिचर बढ़ा देगी, या फिर वो टैक्सेस पे अफेक्ट डाल देगी। अपना एक्सपेंडिचर बढ़ा भी सकती है और कम भी कर सकती है, और या फिर टैक्सेस पे इफेक्ट डाल देगी। अगर वो अपना एक्सपेंडिचर बढ़ा रही है, तो एडी का फॉर्मूला था एग्रीगेट डिमांड इक्वल्स टू C + I + G। तो पहले जी अगर सपोज 100 था, तो एग्रीगेट डिमांड सपोज 300 थी। अब बाकी सब सेम रहा, जो गवर्नमेंट ने अपने एक्सपेंडिचर जो है वो 100 से 200 कर दिया, 100 से 200। तो पहले 100 था, फिर 200, एग्रीगेट डिमांड थी 300, 300 प्लस 200 500। तो एग्रीगेट डिमांड बढ़ जाती है जब हमारा गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर इंक्रीज होता है। अभी आगे देखते हैं, आगे कर्व भी है। और सेकेंड पॉइंट जो है टैक्सेस। द अमाउंट ऑफ इनकम यू आर ऑफर्ड एंड अमाउंट ऑफ इनकम यू गेट एंड ऑफ द मंथ इज नॉट सेम। फॉर एग्जाम्पल, जब आप बिजनेस जब हमने
फर्म में काम करना स्टार्ट किया तो आपको बोला गया था कि आपकी सैलरी 50,000 होगी, बट जब सैलरी आई तो सैलरी आई 38,000 रुपीज़। ये जो 12,000 का फर्क आया, इसके अंदर क्या किया, इनकम टैक्स वगैरह और जो भी अदर आपके एक्सपेंस जो गवर्नमेंट जो भी फर्म लगाती है वो लगाए, 12,000 रुपीज सैलरी कम आई, तो डिस्पोजेबल इनकम कितनी हुई? डिस्पोजेबल इनकम वो इनकम जो हम डायरेक्टली कंज्यूम या सेव कर सकते हैं, और दिखाने के लिए इनकम की 50,000 रुपीज है इन हैंड आती है जितनी इनकम, उसको हम बोलते हैं डिस्पोजेबल इनकम। नॉर्मल को हम वाई से डिनोट करते हैं, डिस्पोजेबल इनकम होगी वाई डी और इनकम होगी हमारी वाई। तो गवर्नमेंट दो सेक्टर को दो मतलब दो एक्टिविटीज से इक्विलिब्रियम लेवल को अफेक्ट करती है। पहला, गवर्नमेंट अपनी स्पेंडिंग इंक्रीज कर सकते हैं, गवर्नमेंट अपनी स्पेंडिंग इंक्रीज करेगी तो एग्रीगेट डिमांड बढ़ जाएगा, और हमने स्टार्टिंग में देखा था अगर एग्रीगेट डिमांड बढ़ जाता है ड्यू टू इट्स कॉम्पोनेंट्स तो एग्रीगेट डिमांड का ऊपर की तरफ शिफ्ट करता है, और ऐसे अगर गवर्नमेंट अपनी स्पेंडिंग कम कर ली तो एग्रीगेट डिमांड नीचे की तरफ शिफ्ट कर जाएगा। और टैक्सेस, टैक्सेस की वजह से क्या होगा, इनकम लेवल जो है वो चेंज हो जाएगा। इनकम लेवल चेंज कैसे होगा, फॉर एग्जाम्पल टैक्सेस बढ़ गए, पहले जो इनकम थी वो आ रही थी 50,000 इन हैंड, पर टैक्सेस बढ़ने के बाद जो हमारी इनकम आएगी वो कम आएगी, तो देयरफॉर दिस इज द डिफरेंस बिटवीन टैक्सेस एंड ट्रांसफर्स या फिर गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर जो भी गवर्नमेंट इनकर कर रही है। डिस्पोजेबल इनकम इज डिफरेंट फ्रॉम इनकम। नाउ लेट अस सी दिस डायग्राम। इफ यू सी द डायग्राम ऑन जो भी सबसे पहला डायग्राम है वो बता रहे कि गवर्नमेंट ने अपना एक्सपेंडिचर अगर इंक्रीज कर लिया तो उसकी वजह से एग्रीगेट डिमांड बढ़ जाएगी। एग्रीगेट डिमांड बढ़ने की वजह से क्या होगा, हमारा इक्विलिब्रियम भी जो है शिफ्ट हो जाएगा ई से ई वन पर। पहले हमारी एग्रीगेट डिमांड बढ़ी, एग्रीगेट डिमांड किसकी वजह से बढ़ रही है, गवर्नमेंट ने अपनी स्पेंडिंग ज्यादा कर दी, गवर्नमेंट ने अपनी स्पेंडिंग ज्यादा करी तो कर्व जो है एडी से एडी डैश पर शिफ्ट हो गया, और इनकम इनकम और एडी जहाँ पे इंटरसेक्ट करेंगे, एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई जहाँ पे इंटरसेक्ट करेंगे, इट विल गिव्स अस इक्विलिब्रियम। पहले इक्विलिब्रियम था ई, अब इक्विलिब्रियम हो गया ई डैश। इस चेंज इन इक्विलिब्रियम की वजह से हमारी इनकम लेवल इंक्रीज हो गए इकोनॉमी। सो देयरफॉर इफेक्ट ऑफ चेंज इन गवर्नमेंट परचेजेस वी कंसिडर, या गवर्नमेंट के जो भी एक्सपेंडिचर, इन द सिंपल तीन पॉसिबल तरह से गवर्नमेंट अफेक्ट करती है, ट्रांसफर्स करेगी, इनकम टैक्स करेगी, या कुछ परचेज करेगी, या कोई एक्सपेंडिचर इनकर करेगी। अगर गवर्नमेंट ने अपना एक्सपेंडिचर इनकर कर दिया, इंक्रीज कर दिया, एंड इंक्रीज इन गवर्नमेंट परचेजेस एक्सपेंडिचर इज अ चेंज इन द ऑटोनॉमस स्पेंडिंग, ऑटोनॉमस स्पेंडिंग में इंक्रीज हो जाएगा, एंड देयरफॉर शिफ्ट द एग्रीगेट डिमांड शेड्यूल अपवर्ड इक्वल्स टू इंक्रीज इन द गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। एट द इनिशियल लेवल ऑफ आउटपुट एंड इनकम द डिमांड फॉर गुड्स एक्सीड्स आउटपुट एंड अकॉर्डिंगली फर्म एक्सपैंड प्रोडक्शन अंटिल द न्यू इक्विलिब्रियम ई डैश इज रीच, और न्यू इक्विलिब्रियम आ जाएगा ई डैश। सो आई होप ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि गवर्नमेंट का जब एक्सपेंडिचर इंक्रीज करेगी तो हमारा एडी एग्रीगेट डिमांड कर्व जो है अपवर्ड शिफ्ट हो जाएगा, एग्रीगेट डिमांड कर्व अपवर्ड शिफ्ट होने की वजह से इक्विलिब्रियम भी जो है ई से ई डैश आ जाएगा, और जो आउटपुट या इनकम लेवल है वो भी वाई से वाई डैश हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। ऐसे अगर गवर्नमेंट ने अपने एक्सपेंडिचर डिक्रीज करे, अभी इंक्रीज कर रही है तो एडी से एडी डैश हो रहा है, अगर वो डिक्रीज करेगी तो एडी से नीचे जाएगा, एडी से नीचे जाएगा तो इक्विलिब्रियम भी नीचे चला जाएगा, इनकम भी नीचे चली जाएगी, आउटपुट भी नीचे चला जाएगा। सो दिस इज द गवर्नमेंट सेक्टर इफेक्ट ऑन एग्रीगेट डिमांड। दूसरा, गवर्नमेंट जो अफेक्ट करती है इज विद द चेंज इन द टैक्सेस। इफ योर गवर्नमेंट इज इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग टैक्सेस, इट इज ऑल्सो अफेक्टिंग इनकम एंड एग्रीगेट डिमांड। तो अब कर्व जो है वो अपवर्ड शिफ्ट नहीं कर रहा, बट जस्ट अपना स्लोप चेंज कर रहा है। पहले कर्व ऐसे था, अभी भी कर्व वहीं से ही स्टार्ट हो रहा है पॉइंट ए डैश से, बट अपना स्लोप चेंज कर लिया, अब थोड़ा ज्यादा क्या कहते हैं स्टीपर हो गया। पहले थोड़ा फ्लैटर था, अब थोड़ा ज्यादा स्टीपर हो गया। स्टीपर होने का वजह क्या हुई, क्योंकि हमने टैक्स रेट कम किया। इफ द टैक्स रेट इज रिड्यूस्ड द अमाउंट ऑफ इनकम इन हैंड इंक्रीजेस। पहले सपोज टैक्स लग रहा था 200 रुपीज इनकम पे, अब टैक्स लग रहा है 100 रुपीज इनकम पे, तो इनकम इन हैंड जो है वो ज्यादा हो गई।
Our reduction in the income tax leaves the consumer with larger portion of income. Accordingly, a larger portion of extra dollar of income is consumed or saved, or zyada portion of income consumed ya save hogi. The aggregate demand swings upwards from AD to AD dash. It becomes steeper because income tax in effect act as an increase in the propensity to consume. The equilibrium level of income increases from Y0 to Y dash. इनकम जो है इंक्रीज हो जाएगी वाई जीरो से वाई डैश, और जो हमारा एडी है वो भी ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, इक्विलिब्रियम भी हमारा शिफ्ट हो रहा है क्योंकि हमने टैक्सेस कम कर दिए. अगर हमने टैक्सेस डिक्रीज कर दिए, टैक्सेस डिक्रीज करे होते तो ये कर्व जैसे अपर स्विंग हो रहा वैसे ही नीचे की तरफ स्विंग होता. नीचे की तरफ स्विंग होता तो हमारा इक्विलिब्रियम लेवल भी कम हो जाता, आउटपुट भी कम हो जाता क्योंकि इनकम लेवल कम हो जाती क्योंकि हमारे टैक्सेस बढ़े हैं. So I hope it is clear. Do effects government के क्या होते हैं? एक government influence करती है अपने expenditure से और एक government influence करती है tax rate से. अगर government tax rate बढ़ाते तो AD curve shift करेगा, but अगर government taxes कम कर दे या बढ़ा दे तो हमारा AD curve move करेगा, मतलब उसका slope change होगा, swing करेगा वो ऊपर की तरफ, start एक point से ही होगा. But अगर सिर्फ गवर्नमेंट अपने एक्सपेंडिचर इंक्रीज या डिक्रीज करे तो एडी बिल्कुल शिफ्ट हो जाएगा, वो अपना मतलब ए ए डैश से सीधा ए डैश डबल डैश पे जा रहे हैं. सो आई होप दिस इज क्वाइट क्लियर. नाउ लेट अस मूव फर्दर विद नेट एक्सपोर्ट्स फंक्शन. मैं इसी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि हायर इनकम इम्प्लाइज लेस एमपीसी. मेरे को एक बात बताओ, MPC लेस होगा या ज्यादा होगा ये कौन डिसाइड करेगा? मैंने तो ये बोला नहीं कि लेस MPC, अगर इनकम ज्यादा होगी लेस MPC, ऐसा तो कुछ नहीं है. मैंने ये बोला था अगर हमारी इनकम बढ़ेगी तो हमारी कंजम्पशन भी बढ़ेगी. अगर कंजम्पशन कब करेगी वो भी जब क्या कहते हैं कंजम्पशन जो है ऑटोनॉमस कंजम्पशन जो है तब ज्यादा इनकम ऑटोनॉमस कंजम्पशन से ज्यादा हो जाएगी. फॉर एग्जाम्पल पहले जो ऑटोनॉमस कंजम्पशन थी, हमें कंजम्पशन फंक्शन देख लेते हैं. पहले सपोज जो हमारी कंजम्पशन चल रही थी वो सी से बी के बीच में चल रही थी, बट अगर हमारी कंजम्पशन जो है इंक्रीज हो जाए बी के बाद आ जाए तो उसके बाद हमारी इनकम जो है वो ज्यादा है और कंजम्पशन जो है कम है एज कंपैरेटिवली टू इनकम. क्योंकि अब सपोज इफ यू आर अर्निंग 1 लाख रुपीज, तो 1 लाख रुपीज के अंदर से सब कुछ तो कंज्यूम नहीं कर लोगे, कुछ तो सेव भी करोगे. So income increases as the level, consumption increases as the level of income goes up. मैंने तो बोला नहीं कि MPC ज़्यादा होगा या कम होगा. एक question और देख लेता है जो पूछा हुआ है, फिर बाकी questions बाद में discuss करेंगे. Classes 2 हो चुकी है और ये probably the last class. इक्विलिब्रियम लेवल समझा दीजिए. इक्विलिब्रियम लेवल के अंदर क्या था? इक्विलिब्रियम लेवल दो तरह से था. एक पॉइंट था जहाँ पे AD इक्वल्स टू AS है और एक पॉइंट जहाँ पे इन्वेस्टमेंट इक्वल्स टू सेविंग्स है. AD इक्वल्स टू AS होगा तो वो पॉइंट जहाँ E पॉइंट जो हम कर्व के अंदर भी देख सकते हैं कि AD इक्वल्स टू AS है, और सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट अप्रोच के हिसाब से इन्वेस्टमेंट इज इक्वल्स टू सेविंग्स. अगर हमारी एग्रीगेट डिमांड जो है E से पहले के पॉइंट पे अगर मैं देखूं तो एग्रीगेट डिमांड जो है ज्यादा होगी एग्रीगेट सप्लाई से. फॉर एग्जांपल डिमांड है लेट्स से 7 यूनिट्स की और एग्रीगेट सप्लाई है 3 यूनिट्स की, तो प्रोड्यूसर क्या करेगा? अपनी सप्लाई इंक्रीज कर देगा. अगर सप्लाई इंक्रीज कर देगा तो इक्विलिब्रियम ई लेवल पे दोबारा आ जाएगा. अगर हमारी जो सप्लाई है लेट्स से वो 10 है और डिमांड जो है वो सिर्फ 7 है, तो प्रोड्यूसर जो है उसको अपनी सप्लाई भी डिक्रीज करनी पड़ेगी वरना उसकी इन्वेंट्री भरती जाएगी स्टॉक से. सो देयरफॉर एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई दोनों बैलेंस होनी चाहिए. सेकेंड कहता है सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट अप्रोच. सेविंग और इन्वेस्टमेंट अप्रोच की डेरिवेशन थी कि हम एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई के इक्वल ले रहे हैं. एडी हो गया सी प्लस आई इक्वल्स टू सी प्लस आई, सी से सी कैंसिल, इन्वेस्टमेंट इक्वल्स टू सेविंग्स, इन्वेस्टमेंट इक्वल्स टू सेविंग. अब ये बताओ इसके अंदर कोई डिसइक्विलिब्रियम हुआ? इन्वेस्टमेंट ज्यादा हुई या इन्वेस्टमेंट ज्यादा हुई सेविंग से, तो क्या होगा? डिमांड ज्यादा है फिर सप्लाई कम है,
डिमांड ज्यादा है सप्लाई कम, तो प्राइस लेवल बढ़ जाएगा इकोनॉमी में. अगर प्राइस लेवल ना भी बढ़े तो प्रोड्यूसर जो है वो सप्लाई कर रहे हैं सिर्फ 3 यूनिट और डिमांड है 5 यूनिट्स की, तो प्रोड्यूसर जो है अपनी प्रोडक्शन कम करेगा, प्रोड्यूसर जो है अपनी प्रोडक्शन ज्यादा करेगा ताकि एग्रीगेट डिमांड को पूरा कर सके, क्योंकि डिमांड है 5 यूनिट्स और प्रोडक्शन है सिर्फ 3 यूनिट्स, तो उसको 2 यूनिट से बढ़ानी पड़ेगी. कब तक बढ़ाएगा? जब तक इन्वेस्टमेंट इक्वल्स टू सेविंग नहीं हो जाता या एग्रीगेट डिमांड इक्वल्स टू एग्रीगेट सप्लाई नहीं हो जाता. और सिमिलरली ऐसी अगर सेविंग ज्यादा हुई इन्वेस्टमेंट से, तो मतलब कि हमारी इनकम ज्यादा है और हमारी डिमांड कम है, एग्रीगेट सप्लाई ज्यादा है एग्रीगेट डिमांड कम है, तो सप्लाई कितना यूनिट हो रही है 10 यूनिट्स और डिमांड कितनी है 5 यूनिट्स, तो 5 यूनिट से प्रोड्यूसर को अपनी डिमांड कम करनी पड़ेगी. तो इक्विलिब्रियम के दो कंडीशन, एग्रीगेट डिमांड इक्वल्स टू एग्रीगेट सप्लाई और इन्वेस्टमेंट इज इक्वल्स टू सेविंग्स. अब एक बार आगे मूव करते हैं और थोड़ी देर में दोबारा डिस्कस करते हैं क्वेश्चंस. Now we talk about export function. Export function होता है excess of exports over import. मतलब जो सामान हम बाहर भेज रहे हैं उसको माइनस करेंगे और जो सामान हमारे पास अंदर आ रहा है. Excess of exports over import. The difference between exports and import is called net exports. Exports is exogenous, that is determined by the rest of the world, and import is positive function of GDP. हम import कितना करेंगे, हम बाहर से कितना मंगवाएंगे, उतना ही मंगवाएंगे ना जितनी हमारी country की GDP है. तो therefore import is positively related to GDP. और export बाहर के लोग कितना मंगवाएंगे, that is उनकी income कितनी है, तो वो हम लोग तो decide करते हैं, इसलिए वो exogenous है. दो तरह के variables होते हैं economy में, एक exogenous और एक endogenous. एक्सोजनस वेरिएबल्स होते हैं द वेरिएबल्स विच इज अफेक्टेड बाई द आउटसाइड फैक्टर्स, उनको आउटसाइड फैक्टर्स इन्फ्लुएंस करते हैं. फॉर एग्जाम्पल ऑटोनॉमस कंजम्पशन, ऑटोनॉमस कंजम्पशन भी थी वो एक्सोजनस फैक्टर थी. ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट भी जो है वो एक्सोजनस फैक्टर है और एक्सपोर्ट भी जो है वो एक्सोजनस फैक्टर है. बट जो हम इम्पोर्ट करेंगे इट इज एंडोजनस फैक्टर, या फिर मतलब वो इनकम से रिलेटेड है और ये सब चीजें इनकम से रिलेटेड नहीं है इसलिए ये बाकी और फैक्टर से इन्फ्लुएंस है. अब आपकी ऑटोनॉमस कंजम्पशन मतलब जिस पॉइंट पे आपकी इनकम लेवल तो जीरो है बट आप फिर भी कंज्यूम कर रहे हो, क्या रीजन होंगे उसकी वजह? कुछ भी हो सकता है कि मतलब योर नीड्स योर वांट्स, या फिर आपका फ्रेंड ऐसे कर रहा था इसलिए आप भी कंज्यूम करना स्टार्ट हो गए. तो दिस इज आउटसाइड फैक्टर, इट इज नॉट रिलेटेड टू इनकम. सिमिलरली एक्सपोर्ट भी जो है वो आउटसाइड फैक्टर है कि लोग कितना बाहर के लोग कितना एक्सपोर्ट करेंगे, वी डोंट नो फ्रॉम आवर कंट्री. और हम कितना इंपोर्ट करेंगे इट इज रिलेटेड टू इनकम. तो एक बार ऊपर डायग्राम देखो, डायग्राम के अंदर जो टेबल है उसके अंदर है. सपोज अगर इनकम नेशनल इनकम हमारी हो गई जीरो और उस पॉइंट पे हम एक्सपोर्ट्स कर रहे थे बाहर 60, इंपोर्ट्स कर रहे थे जीरो, तो हमारी नेट एक्सपोर्ट्स कितने हुए 60, क्योंकि हम एक्सपोर्ट्स माइनस इंपोर्ट करते हैं तो 60 हो गए. सिमिलरली ऐसे कि जब हमारे एक्सपोर्ट 60 थे इंपोर्ट 30 हुए तो नेट एक्सपोर्ट्स कितने हुए 30, क्योंकि x को माइनस करेंगे m से. 60 और दोनों 60 तो 0, 60 और 90 तो माइनस 30 नेट एक्सपोर्ट हो गए, और 60 माइनस 120 तो माइनस 60 जो है हमारे नेट एक्सपोर्ट हो गए. एक्सपोर्ट मतलब अगर हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो हमको पैसे मिलेंगे तो वो पॉजिटिव में. इंपोर्ट मतलब हमने बाहर से सामान मंगवाए तो हमको पैसे देने, तो हमने सामान बाहर से 90 मंगवा लिया और हमने जितना हमसे जितना लिया था लोगों ने वो था 60, तो डिफरेंस आया माइनस 30. तो नेट एक्सपोर्ट इसलिए मतलब जीरो के बाद माइनस 30 माइनस 60 है क्योंकि हमको बाहर लोगों को पैसा ज्यादा देना. अगर हम इसी का डायग्राम ड्रॉ करें विल गेट ये जो यही पॉइंट्स को प्लॉट किया हुआ है नेट एक्सपोर्ट्स वाले पॉइंट्स को, और नेट एक्सपोर्ट्स जो बाद में हमारा आंसर आ रहा है 60 30, 0 माइनस 30 6 माइनस 60, ये हमारा एक्सपोर्ट फंक्शन हो गया कि ये फॉल कर रहा है 200 पे, 200 इनकम तक ठीक है, उससे पहले 200 इनकम के बाद जो है हमारी इम्पोर्ट ज्यादा हो जाते हैं. तो ये हो गया बेसिक नेट एक्सपोर्ट फंक्शन. ये डायग्राम मतलब सिर्फ एक आइडिया देने के लिए था. नेट एक्सपोर्ट फंक्शन की बेसिक डेफिनेशन वही है कि एक्सपोर्ट माइनस इम्पोर्ट. एक्सपोर्ट जो है एक्सोजनस फैक्टर है and it is determined by the rest of the world, or import jo hai positive factor hai of GDP, jitna hamari GDP zyada hogi utna hai import zyada karenge. Ab aage dekhte hain shifts in the net export functions.
अब नेट एक्सपोर्ट फंक्शन के अंदर शिफ्ट कैसे आएगा? मैंने कल भी बताया था, बीओपी जब पढ़ाया था तो हमको अगर हमारे डेफिसिट ज्यादा हो रहा होता तो हमको कोई ना कोई पॉलिसीज लेनी पड़ती थी। वो पॉलिसीज जो है हमारी इन्फ्लुएंस करती थी कि हमारी जो बीओपी के अंदर डिसइक्विलिब्रियम या डेफिसिट आ रहा है, जो हमने बाहर के लोगों को पैसा देना है उसके लिए हमको अपनी पॉलिसीज चेंज करनी पड़ती थी ताकि ऐसा दोबारा रिपीट ना हो। अब देखते हैं नेट एक्सपोर्ट्स जो है वो शिफ्ट किस वजह से करते। नेट एक्सपोर्ट शिफ्ट ड्यू टू टू रीजंस, चेंज इन द फॉरेन जीडीपी, बाहर के लोगों की इनकम बढ़ गई। अब बाहर के लोगों की इनकम बढ़ गई तो क्या होगा, वो हमारे सामान ज्यादा मंगवाएंगे। देयरफॉर अ चेंज इन द फॉरेन जीडीपी, इंक्रीज इन द फॉरेन जीडीपी इंक्रीजेस द इनकम ऑफ द फॉरेन रेसिडेंट एंड देयरफॉर देयर लार्जर डिमांड फॉर डोमेस्टिक गुड्स इंक्रीजेस, कॉन्सिक्वेंटली डोमेस्टिक एक्सपोर्ट जो है वो बढ़ जाएंगे। दिस कॉजेज द नेक्स्ट नेट एक्सपोर्ट्स कर्व टू शिफ्ट अपवर्ड्स, नेट एक्सपोर्ट कर्व जो है हमारा अपवर्ड शिफ्ट कर गया। दिस कॉजेज ऑन द अदर हैंड अ फॉल इन द जीडीपी विल लीड्स टू डाउनवर्ड शिफ्ट इन द नेट एक्सपोर्ट फंक्शन। और अगर हमने क्या कहते हैं इनकम जो है बाहर के लोगों की कम हुई है तो उसकी वजह से हमारा जो कर्व है वो डाउनवर्ड शिफ्ट कर जाएगा। तो पहला सपोज 100 से 200 हो गई थी जब हमारे मतलब बाहर के लोगों की इनकम, तो हमारा नेट एक्सपोर्ट का फंक्शन भी जो है वो शिफ्ट कर गया, 100 से 200 जा रहे हैं ना, क्योंकि हमारी भी तो इनकम इंक्रीज होगी। अगर हम बाहर के लोग हमारा सामान ज्यादा कंज्यूम करेंगे इट विल लीड टू इंक्रीज इन आवर इनकम ऑल्सो। सो चेंज इन द फॉरेन जीडीपी क्या हुआ, इंक्रीज इन द फॉरेन जीडीपी लीड्स टू इनकम ऑफ द फॉरेन इंक्रीज फॉरन रेसिडेंट इंक्रीजेस एंड देयरफॉर दे मेक लार्जर डिमांड फॉर डोमेस्टिक गुड्स बाय फॉरनर डिमांड्स, कॉन्सिक्वेंटली डोमेस्टिक एक्सपोर्ट्स विल इंक्रीज। दिस कॉजेज नेट एक्सपोर्ट फंक्शंस टू शिफ्ट अपवर्ड्स, ऑन द अदर हैंड अ फॉल इन जीडीपी लीड्स टू डाउनवर्ड शिफ्ट इन द नेट एक्सपोर्ट्स फंक्शन। चेंजेस इन द रिलेटिव इंटरनेशनल प्राइस, अब इंटरनेशनल प्राइस जो है वो चेंज कर जाए, इट कॉजेज बोथ एक्सपोर्ट्स एंड इम्पोर्ट्स टू इंक्रीज। इंटरनेशनल प्राइजेस ऑफ गुड्स जो है वो चेंज कर गए, व्हेन द डोमेस्टिक प्राइस इंक्रीजेस, अगर डोमेस्टिक प्राइस इंक्रीज हो जाए तो अगर हमारा प्राइस इंक्रीज क्या होगा तो लोग कम डिमांड करेंगे। फॉर एग्जाम्पल पहले अगर मेरे गुड का प्राइस 5 रुपीज था, गुड का प्राइस 10 रुपीज हो गया, तो अगर मैं 100 रुपीज से वही गुड परचेज करने जाऊँ तो मैं 5 रुपीज के हिसाब से कितने गुड्स परचेज कर पा रही थी, 100, लेट्स से 500 मतलब गुड्स है का प्राइस वो है, मेरे पास 500 रुपीज़ है, तो 500 के हिसाब से अगर 5 रुपीज़ का प्राइस हुआ तो 500 डिवाइडेड बाय 500, और अगर मेरा जो गुड का प्राइस है वो बढ़ जाए 10 रुपीज़ हो जाए तो मैं गुड्स कितने परचेज कर पाऊँगी, 500 डिवाइडेड बाय दैट इज 10, तो हमारा आंसर आ गया 50। तो 10 रुपीज़ जब था तब मैं परचेज कर पा रही हूँ 50, 5 रुपीज़ जब था तब मैं परचेज कर पा रही हूँ 100। तो देयरफॉर अगर प्राइस बढ़ जाएगा तो डोमेस्टिक कंट्रीज भी जो है हमारे गुड्स को कम बाय करेंगे, जिसकी वजह से हमारा नेट एक्सपोर्ट फंक्शन जो है डाउनवर्ड स्लो हो जाएगा, डाउनवर्ड शिफ्ट हो जाएगा। समझा, अगर नॉर्मल सी बात है, अगर गुड का प्राइस बढ़ेगा तो उसकी डिमांड कम होगी, तो डिमांड सिर्फ हमारे हम ही थोड़ी कम करेंगे, बाहर के लोग भी कम करेंगे हमारे गुड्स की डिमांड। तो इसलिए जो रियल जीडीपी है वो शिफ्ट हो जाएगा ई से E1 पर, नेट एक्सपोर्ट फंक्शन शिफ्ट कर रहा है x माइनस m डैश से, तो इक्विलिब्रियम लेवल भी शिफ्ट कर जाएगा, इक्विलिब्रियम शिफ्ट करेगा तो रियल जीडीपी जो है वो कम हो जाएगी। तो दो रीजन हो गए नेट एक्सपोर्ट फंक्शन के शिफ्ट के, पहला रीजन हो गया कि फॉरेनर की इनकम बढ़ जाए और दूसरा हमारे गुड्स का प्राइस जो है वो बढ़ जाए। सो आई होप इट इज क्वाइट क्लियर। अब देखते हैं हम ISLM डिस्कस कर चुके हैं, ISLM के अंदर क्या था कि नेगेटिव रिलेशनशिप बिटवीन था इनकम और रेट ऑफ इंटरेस्ट से, अगर हमारी रेट ऑफ इंटरेस्ट वो और रेट ऑफ इंटरेस्ट इन्फ्लुएंस किससे होता था, इन्वेस्टमेंट फंक्शन से। इन्वेस्टमेंट फंक्शन कहता था कि अगर हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट ज़्यादा है तो लोग कम इन्वेस्ट करेंगे, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है तो लोग ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे। और यही फंक्शन हम बाद में इक्वल कर देते थे सेविंग फंक्शन, और दोनों को यूज करके हम IS कर्व को प्लॉट कर लेते थे। तो IS कर्व हमेशा डाउनवर्ड स्लोपिंग आता था जो रेट ऑफ इंटरेस्ट और इनकम में नेगेटिव रिलेशन शो करता था। और LM कर्व के अंदर क्या आता था, LM कर्व के अंदर हम तीन चीजों के बारे में बात करते थे, वाई मनी इज डिमांडेड फॉर ट्रांजेक्शन मोटिव, फॉर प्रिकॉशनरी मोटिव, फॉर स्पेक्यूलेटिव मोटिव। ट्रांजेक्शन मोटिव में हमारी इनकम जो है वो पॉजिटिवली रिलेटेड होती थी कंजम्पशन से, और स्पेकुलेटिव मोटिव के अंदर हमारा अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा तो इन्वेस्टमेंट कम हो जाएगी, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है तो इन्वेस्टमेंट ज़्यादा हो जाएगी। तो बाद में जब हम इस कर्व को प्लॉट करते थे मनी और सप्लाई ऑफ मनी की डिमांड को
मतलब इक्वल रख के, तो हमारे पास एल एम कर्व आ जाता था, आईस कर्व आता था, इन्वेस्टमेंट और सेविंग फंक्शन से एल एम कर्व आता था, मनी डिमांड और मनी सप्लाई के इक्विलिब्रियम से। अब देखते हैं आईस कर्व हमको बताता है गुड मार्केट और एल एम कर्व हमको बताता है मनी मार्केट। अब जहाँ पे आईएस और एलएम कर्व दोनों इंटरसेक्ट करेंगे वो होगा इक्विलिब्रियम इन गुड मार्केट एंड मनी मार्केट। आईएस कर्व इलस्ट्रेट द इक्विलिब्रियम इन द गुड मार्केट, एलएम कर्व इंडिकेट्स द इक्विलिब्रियम इन द मनी मार्केट। बोथ द कर्व्स आर यूज टू एस्टैब्लिश द साइमल्टेनियस इक्विलिब्रियम इन द गुड्स मार्केट एंड मनी मार्केट। अब आईएस और एलएम कर्व दोनों इंटरसेक्ट कर रहे, ये समझ आ गया। अब आईएस और एलएम कर्व जो दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं इससे हम प्लॉट करेंगे हमारा एग्रीगेट डिमांड कर्व। फॉर एग्जांपल अगर ये डायग्राम के अंदर देखो तो आईएस और एलएम कर्व जहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं उससे नीचे से हमको एग्रीगेट डिमांड कर्व का भी स्लोप मिल रहा है। तो एग्रीगेट डिमांड कर्व जो है वो निकलेगा आईएस और एलएम कर्व की इंटरसेक्शन से, मतलब गुड और मनी मार्केट जहाँ पे इंटरसेक्ट करेगी या जहाँ पे इक्वल होगी वहाँ पे हमारा मतलब कर्व निकलेगा एग्रीगेट डिमांड का। एग्रीगेट डिमांड क्या होता था? फाइनल डिमांड ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज इन द इकोनॉमी। अब मॉनिटरी पॉलिसी कैसे अफेक्ट करेगी एग्रीगेट डिमांड को? मॉनिटरी पॉलिसी है, दो तरह के कर्व है, आईएस कर्व एलएम कर्व। आईएस कर्व कौन सा कर्व है? जिसके अंदर हमारा इन्वेस्टमेंट और सेविंग अफेक्ट हो रही है। एलएम कर्व वो कर्व है जो मनी मार्केट से निकल रहा है। तो अब मॉनिटरी पॉलिसी अफेक्ट कर रही है, अगर मॉनिटरी पॉलिसी अफेक्ट करेगी तो वो एलएम कर्व को पहले अफेक्ट करेगी क्योंकि वो मनी मार्केट और मनी मार्केट के अंदर इक्विलिब्रियम शो कर रहा है। तो अगर हमारी मॉनेटरी पॉलिसी चेंज हो जाए तो एडी कर्व इज ड्रॉन फॉर अ गिवन मनी स्टॉक, मॉनेटरी पॉलिसी अथॉरिटी सेट्स इंटरेस्ट रेट नॉट द मनी सप्लाई। सपोज द मॉनेटरी पॉलिसी और द अथॉरिटी डिसाइडेड टू रिलैक्स मॉनेटरी पॉलिसी। अब वो मॉनेटरी पॉलिसी को रिलैक्स कर रहे हैं। मॉनेटरी पॉलिसी को रिलैक्स करने का मतलब हमने देखा था अगर वो मॉनेटरी पॉलिसी को रिलैक्स करेंगे तो मनी सप्लाई मार्केट में बढ़ जाएगी। अगर वो मनी सप्लाई मॉनेटरी पॉलिसी को कॉन्ट्रेडिक्ट करेंगे तो मनी सप्लाई मार्केट में कम हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल पहले रेट ऑफ इंटरेस्ट जो बैंक को पे करना पड़ता था वो था, मतलब अगर बैंक्स लोन्स लेते थे या मतलब लोन्स देते थे तो उनको जो लोन पे इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ता था 10%। 10% अगर इंटरेस्ट रेट पे करते थे तो वो अमाउंट ऑफ लैंड कितना कर पाते थे? मनी 1 लाख। अगर 10% से अमाउंट बढ़ के 20% हो जाए तो वो अब सिर्फ लैंड कर पा रहे 50,000 रुपीज। ये जो 1 लाख से 50,000 के बीच में डिफरेंस आया ये मनी सप्लाई का डिफरेंस आया, इट इज बिकॉज कि हमने मॉनेटरी पॉलिसी को कॉन्ट्रेडिक्ट किया। अगर हमारा 5% का इंटरेस्ट था और हम 1 लाख रुपीज लैंड कर रहे थे और इंटरेस्ट रेट और कम होकर 2% हो जाए और हम उसको 2 लाख रुपीज लैंड करने लग जाए तो मनी सप्लाई इंक्रीज हो गया। So we have relaxed the monetary policy. Now if we have relaxed the monetary policy by lowering the rate of interest, they buy bonds. This raises the price of bond and lower the interest rate. Purchase of the bonds provide extra money supply that will demand it at the lower interest rate. Then LM curve shifts to the rightwards. LM curve jo hai rightward shift ho jayega and the new AD curve shifts from AD1 to AD dash. An increase in the interest rate would have reverse effect. Agar hamara interest rate jo hai kam ho hai. इंटरेस्ट रेट कम होने की वजह से मनी सप्लाई मार्केट में बढ़ जाएगा। मनी सप्लाई बढ़ेगा मार्केट के अंदर तो क्या होगा, LM1 से LM2 पर शिफ्ट हो जाएगा कर्व, तो हमारा एग्रीगेट डिमांड भी शिफ्ट हो जाएगा AD1 से AD-। अगर हम मॉनेटरी पॉलिसी को रिलैक्स करते हैं, अगर हम मॉनेटरी पॉलिसी को रिस्ट्रिक्ट करते हैं या मतलब मॉनेटरी पॉलिसी को मतलब चाहते हैं कि वो मनी सप्लाई कम करे मार्केट के अंदर, तो हम एलएम कर्व को ऊपर की तरफ शिफ्ट करते हैं। अगर एलएम कर्व ऊपर की तरफ शिफ्ट हो गया तो एडी कर्व भी इस तरफ की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो जाएगा। अभी हमने रिलैक्स किया, मनी सप्लाई बढ़ाई है मार्केट के अंदर, इसलिए एलएम कर्व राइटवर्ड शिफ्ट हो रहा है, एडी कर्व भी राइटवर्ड शिफ्ट हो रहा है। सो दिस इज द रिलेशनशिप बिटवीन मॉनेटरी पॉलिसी एंड एग्रीगेट डिमांड। फिस्कल पॉलिसी और एग्रीगेट डिमांड में क्या रिलेशन है? फिस्कल पॉलिसी किसको इन्फ्लुएंस करेगा? इन्वेस्टमेंट और सेविंग फंक्शन को। इन्वेस्टमेंट और सेविंग फंक्शन होता है आईएस कर्व। फिस्कल पॉलिसी जो है वो भी यूज कर सकते हैं हम एडी कर्व को शिफ्ट करने के लिए। सपोज द गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर इंक्रीजेस, गवर्नमेंट ने हमने एक्सपेंडिचर बढ़ा दिए, मतलब हेल्थ केयर सर्विसेज, इंफ्रास्ट्रक्चर, गुड्स, रोड्स, बिल्डिंग्स, ये सब इंक्रीज कर दिया, इसकी वजह से क्या होगा, आईएस कर्व राइटवर्ड शिफ्ट हो जाएगा। आईएस कर्व राइटवर्ड शिफ्ट हुआ तो एलएम कर्व और आईएस कर्व के अंदर जो इक्विलिब्रियम था वो भी ए से बी पर आ गया।
अब ये भी ए से बी पर आए तो ऐसे सिमिलरली क्या होगा, हमारी एग्रीगेट डिमांड भी जो है ए से ए डैश पर आ जाएगी. विद द गिवन लेवल ऑफ स्टॉक ऑफ एल एम का विद से एट एल एम वन इनिशियल इक्विलिब्रियम ऑफ आई एस एंड एल एम वाज पॉइंट एट ए विद द रेट ऑफ इंटरेस्ट आर एल विद द रेट ऑफ इंटरेस्ट आर वन. This corresponds aggregate demand curve AD1 for national income Y1 in the lower panel when the equilibrium shift to B, IS curve भी shift हो जाता है और हमारा AD curve shift हो जाएगा AD1 से AD dash. ये कब हो रहा है, जब हमने fiscal policy, government ने अपने expenditure बढ़ाए. अगर government ने अपने expenditure कम किए होते तो IS1 से नीचे leftward shift होता और AD भी leftward shift होता. Monetary policy के अंदर अगर हमने money supply बढ़ाया तो LM curve rightward shift हुआ, AD curve भी rightward shift हुआ. सिमिलरली अगर हमने एक्सपेंडिचर बढ़ाया गवर्नमेंट ने तो हमारा आईएस कर्व राइटवर्ड शिफ्ट हुआ और एडी कर्व भी राइटवर्ड शिफ्ट हुआ. सो दिस इज द रिलेशनशिप बिटवीन फिस्कल पॉलिसी एंड मॉनेटरी पॉलिसी एंड एग्रीगेट डिमांड कर्व. आई होप इट इज क्वाइट क्लियर नाउ. लेट अस डिस्कस अबाउट कंजम्पशन फंक्शन थ्योरी. कंजम्पशन की कुछ थ्योरीज हैं कि जिसकी बेसिस पे हमारी कंजम्पशन डिपेंडेंट होती है एंड दिस इज क्वाइट इंपॉर्टेंट. द एब्सोल्यूट इनकम थ्योरी. एब्सोल्यूट इनकम थ्योरी को हम इसको साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ कंजम्पशन भी बोलते हैं. काफी बार एग्जाम्स में क्वेश्चन आ भी रखा है कि साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ कंजम्पशन क्या है. ये बहुत सिंपल है. केन्स की थ्योरी जो हमने स्टार्टिंग में पढ़ा है वही है. डायग्राम भी सेम ही दिख रहा होगा. ब्रेक इवन पॉइंट है. ब्रेक इवन पॉइंट से पहले क्या होता है, ऑटोनॉमस कंजम्पशन ज्यादा होती है. ब्रेक इवन पॉइंट के बाद क्या होता है, इंड्यूस कंजम्पशन ज्यादा होती है जिसकी वजह से हम सेव करना स्टार्ट कर देते हैं. So the hypothesis is associated with the Keynes theory of consumption and is based on fundamental psychological law of consumption. According to this law of consumption, absolute income, the higher the income, the higher will be the level of consumption. मैंने बताया था जितनी income ज़्यादा बढ़ेगी उतना ज़्यादा हम consume करेंगे. At very low level of income, consumption exceeds income and saving is negative. Consumption is either financed by the savings or borrowings. जब बी पॉइंट से पहले क्या था, ऑटोनॉमस कंजम्पशन थी. ऑटोनॉमस कंजम्पशन वो कंजम्पशन होती है कि हमारी कंजम्पशन इनकम जो है नेगेटिव है या जीरो है फिर भी हम कंज्यूम कर रहे हैं. फॉर एग्जांपल सम ऑफ यू जो भी अनएम्प्लॉयड हो बट फिर भी कि आपकी कंजम्पशन लेवल जीरो है, इनकम तो आपकी जीरो है, कंजम्पशन लेवल तो जीरो नहीं है. ऐसा क्यों? क्योंकि आपके पेरेंट्स आपको पैसे दे रहे हैं या फिर आप बोरोइंग्स कर रहे हो फ्रॉम योर पेरेंट्स. तो दिस इज द रीजन कि ऑटोनॉमस कंजम्पशन एग्जिस्ट करती है. कंजम्पशन एग्जिस्ट करती है इवन इफ द इनकम लेवल इज जीरो. और बी पॉइंट के बाद जैसे हमारी इनकम इंक्रीज होनी शुरू होगी हमारी कंजम्पशन भी इंक्रीज होगी. तो फर्स्ट पॉइंट कहता है हायर द लेवल ऑफ इनकम द हायर विल बी द लेवल ऑफ कंजम्पशन. और सेकेंड पॉइंट कहता है बी पॉइंट से पहले हमारी कंजम्पशन जो है ज्यादा होगी इनकम से. तो जिसकी वजह से हम कंजम्पशन को क्या करेंगे, या तो हम डिस सेविंग्स करेंगे, अपनी सेविंग्स में से कुछ पैसे निकालेंगे, या फिर हम बोरोइंग्स करेंगे. जैसे आप जो अनएम्प्लॉयड है वो बोरोइंग्स कर रहे हैं फ्रॉम देयर पेरेंट्स. एट सर्टेन लेवल ऑफ इनकम कंजम्पशन इक्वल्स टू इनकम एंड सेविंग्स बिकम जीरो. दिस इज कॉल्ड ब्रेक इवन पॉइंट. बी जो है हमारा ब्रेक इवन पॉइंट है. फोर्थ, बियॉन्ड दिस पॉइंट इनकम इंक्रीजेस, कंजम्पशन ऑल्सो इंक्रीजेस बट लेस दैन इंक्रीज इन इनकम. अ चेंज इन इनकम इज इक्वल्स टू चेंज इन कंजम्पशन प्लस चेंज इन सेविंग्स. ये मैंने बताया था कि बी पॉइंट के बाद हमारी इनकम जो है वो इंक्रीज करने लग जाती है जिसकी वजह से हमारी कंजम्पशन भी इंक्रीज करती है. फॉर एग्जाम्पल सपोज अब अर्न करना शुरू किया 1 लाख रुपीज. 1 लाख रुपीज अर्न कर रहे हो बट सारा तो कंज्यूम नहीं करोगे, कुछ तो सेव करके रखोगे. तो इफ यू आर सेविंग मतलब इफ यू आर कंज्यूमिंग लेट्स से 80,000 रुपीज, स्टिल यू आर सेविंग 20,000 रुपीज ना. बिल्कुल तो इनकम के हिसाब से कंज्यूम नहीं कर रहे हो ना. तो इसलिए बोल रहा है एज द कंजम्पशन इंक्रीजेस द कंजम्पशन ऑल्सो इंक्रीजेस बट लेस दैन इंक्रीज इन इनकम. चेंज इन इनकम हमारा हो गया सी प्लस एस. मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम डिक्लाइन विद द इंक्रीजिंग लेवल ऑफ इनकम. मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम डिक्लाइन कर जाता है विद द इंक्रीजिंग लेवल ऑफ कंजम्पशन. कैसे? क्योंकि हम उतना कंज्यूम नहीं कर रहे जितना हम मतलब अर्न कर रहे हैं. हम अगर अर्न करें 1 लाख रुपीज और हम कंज्यूम करें 80,000 रुपीज तो हम उतना कंज्यूम नहीं कर रहे जितना हम अर्न कर रहे. तो देयरफॉर मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम डिक्लाइन विद द इंक्रीजिंग लेवल ऑफ इनकम. आई होप जो क्वेश्चन पूछ रहे थे वो क्लियर होगा क्योंकि वो इस पॉइंट से रेलिवेंट था.
रिलेटिव इनकम हाइपोथेसिस, रिलेटिव इनकम हाइपोथेसिस कहता है कि हमारी कंजम्पशन जो डिपेंडेंट होती है दो फैक्टर्स पे होती है, एक होती है डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट, एक होती है रैचेट इफेक्ट। डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट कहता है कि इनकम, हमारी जो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है वो डिपेंड करेंगी कि हमारे आसपास वाले क्या कंज्यूम कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमारे आसपास वालों ने मतलब बढ़िया कंज्यूम कर रहे हैं, अब उनके हिसाब से मार्केट स्टैंडिंग बढ़ाने के लिए हम लोग कंजम्पशन ज्यादा करनी शुरू कर देते हैं या वही गुड्स की कंजम्पशन शुरू कर देते हैं, जिसको बोलते हैं डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट। मतलब हम दूसरों को देख के कंजम्पशन कर रहे हैं, दिस इज डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट। रैचेट इफेक्ट कहता है अगर हमारी इनकम डिक्रीज भी हो जाए, इनकम डिक्रीज भी हो जाए, 1 लाख से सपोज इनकम डिक्रीज हो गए 80,000 रुपीज हो गए, बट हम अपनी कंजम्पशन जो है उतने ही लेवल पर डिक्रीज नहीं करेंगे, क्योंकि हमको हैबिट पड़ जाती है उस पैटर्न की, उस बिहेवियर पैटर्न में स्टे करने की। फॉर एग्जाम्पल, जिम की मेंबरशिप अब अफोर्ड नहीं कर पा रही है 80,000, बट स्टिल जिम को जाना पड़ेगा क्योंकि बॉडी डिमांड कर रही है। सो दिस इज रैचेट इफेक्ट, जिम जाना नहीं छोड़ सकते क्योंकि ये हैबिचुअल या बिहेवियर पैटर्न में। तो रिलेटिव इनकम हाइपोथेसिस डिपेंडेंट अपॉन टू हाइपोथेसिस, डेमोन्स्ट्रेशन थ्योरी एंड रैचेट इफेक्ट। डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट कहता है कंजम्पशन डिपेंड्स अपॉन द रिलेटिव इनकम ऑफ सोसाइटी इन विच एन इंडिविजुअल लिव्स। इनकम डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फैमिली इन्फ्लुएंसेस कंजम्पशन डिसीजन ऑफ एन इंडिविजुअल। देयर इज अ टेंडेंसी टू एम्युलेट द कंजम्पशन स्टैंडर्ड मेंटेन्ड बाय द नेबर्स और सोसाइटी। पीपल विद लो लेवल ऑफ इनकम एक्सपीरियंस हाई एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम एंड रिलेटिवली हाई लेवल एक्सपीरियंस लो कैपेसिटी। जिनकी इनकम यूजुअली ज्यादा होती है उनकी एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम कम होती है, बट जिनकी इनकम कम है ना वो आसपास वाले लोगों को देखकर जो कंज्यूम करे, जिसकी वजह से उनकी एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम बढ़ जाती है। रैचेट इफेक्ट कहता है कि प्रेजेंट हमारी जो फैमिलीज कंजम्पशन ऑफ फैमिलीज नॉट इन्फ्लुएंस्ड जस्ट बाय करंट इनकम बट ऑल्सो लेवल ऑफ पास्ट इनकम्स। कंजम्पशन स्पेंडिंग बाय फैमिली इज लार्जली मोटिवेटेड बाय द हैबिचुअल बिहेवियर पैटर्न। If the current income rises, the household tends to consume more but slowly. If the current income declines, the household did not immediately reduce their consumption as if they find difficult to reduce their consumption established by past incomes. पहले जो हमारी प्रीवियस इनकम से हमको आदत पड़ चुकी है उसकी बिहेवियर पैटर्न डेवलप हो चुकी है, सो बिकॉज ऑफ दैट वी आर नॉट एबल टू रिड्यूस इनकम। डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट वही बता रहे हैं कि दूसरों को देख के हम जो कंज्यूम कर रहे हैं। तो पहली थ्योरी थी साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ कंजम्पशन, जो बोलता था कि इनकम जो है पॉजिटिवली रिलेटेड है विद कंजम्पशन, बट इनकम अगर बढ़नी स्टार्ट होगी तो कंजम्पशन इतनी नहीं बढ़ेगी। बिफोर बी पॉइंट जो है हमारी ऑटोनॉमस कंजम्पशन एग्जिस्ट करेगी, जहाँ पे इवन इफ द इनकम लेवल इज जीरो हमारी कंजम्पशन जो है वो ज़्यादा होगी। और तीसरा पॉइंट था ब्रेक इवन पॉइंट, जहाँ पे इनकम जो है कंजम्पशन की इक्वल होगी और हम कुछ सेव नहीं करेंगे। Relative income hypothesis कहता है the consumption pattern is described by two effects, that is demonstration and ratchet effect. Demonstration effect कहता है कि income जो है वो neighbors और society से influenced होगी या उसके ऊपर dependent होगी। अगर वो भी कुछ consume कर रहे हैं तो हम लोग भी वो चीज़ें consume करना start कर देते हैं। तो अगर ऐसा देखा गया है जिनकी कम इनकम होती है यूजुअली उनका हाई एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम होती है, और रिलेटिवली हाई इनकम लेवल पीपल हैव लो एपीसी जब अगर वो एक पर्टिकुलर सोसाइटी में रह रहे हैं टुगेदर। फॉर एग्जांपल योर फ्रेंड, अगर आपके फ्रेंड्स ने एक पर्टिकुलर ब्रांड से शॉपिंग कर ली एंड यू ऑल्सो वॉन्ट्स टू शॉप विद दैट ब्रांड फ्रॉम दैट ब्रांड, तो ये डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट हुआ। रैचेट इफेक्ट, अब आपको इस ब्रांड की आदत पड़ी बट योर इनकम हैज रिड्यूस। If your income has reduced but आपको इस ब्रांड की आदत पड़ गई तो आप सीधा अपनी कंजम्पशन नहीं कम करोगे, बिकॉज रैचेट इफेक्ट बिहेवियर पैटर्न डेवलप हो गए। दिस इज रिलेटिव इनकम हाइपोथेसिस। लाइफ साइकिल इनकम हाइपोथेसिस, लाइफ साइकिल इनकम हाइपोथेसिस कहता है कि हमारी जो कंजम्पशन और स्पेंडिंग पैटर्न जो है वो कोर्स ऑफ टाइम डिसाइड करते हैं। मतलब कि जब हम यंग होते हैं तब हम लोन्स या डेब्ट जो है ज़्यादा लेते हैं, और हम जब अर्न कर रहे होते हैं तब हम सेविंग्स करते हैं, जो हम फ्यूचर में मतलब जब हम ओल्ड हो जाते हैं तब हम उस सेविंग्स को यूज़ करते हैं। इंडिविजुअल प्लान देयर स्पेंडिंग्स ओवर देयर लाइफ टाइम टेकिंग इनटू अकाउंट देयर फ्यूचर इनकम। Accordingly, they take on debts when they are young, assuming future income will enable them to pay off. Then they save during their middle age in order to maintain their level of consumption when they retire. This is life cycle hypothesis.
it describes the spending and saving habits of people. ये मॉडल ने ये ये कॉन्सेप्ट निकाला था लाइफ साइकिल रिलेटिव डर्सन बेरी ने निकाला था और जो हमारा एब्सोल्यूट पढ़ा था वो केन्स ने. तो लाइफ साइकिल इनको हम हाइपोथेसिस कह रहे हैं कि इंडिविजुअल जो है ऑल ओवर द लाइफ टाइम अपनी स्पेंडिंग्स जो है प्लान करते हैं. जब यंग होते हैं तब लोन्स लेते हैं और सेविंग्स करते हैं ताकि वो फ्यूचर के अंदर एक तो उनको पे ऑफ कर सके और मिडिल एज में अपनी वो लेवल ऑफ कंजम्पशन मेंटेन कर सके व्हेन दे रिटायर. सो दिस इज लाइफ साइकिल इनकम हाइपोथेसिस. आई होप इट इज क्वाइट क्लियर. अगर इसके अंदर कोई डाउट है तो मुझसे पूछ लो, उसके बाद मेरे को मतलब क्वेश्चंस भी देने हैं. जो एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई से हमको क्वेश्चन करने चाहिए वो मैं क्वेश्चन बता दूंगी एक बार एग्जाम्स में कैसा है मैं. तो अभी कुछ डाउट्स है तो पूछ लो. सेविंग फंक्शन वंस अगेन, सेविंग फंक्शन कहता है कि इनकम इज ईदर कंज्यूम्ड और इज सेव्ड. जो अमाउंट ऑफ इनकम जो है इज नॉट कंज्यूम्ड, हम उसको सेव कर रहे हैं. तो सेविंग इक्वल्स टू हो गया वाई माइनस सी. सी कंजम्पशन का हमारा फंक्शन था सी डैश प्लस बी वाई. कंजम्पशन जो है दो तरह की है, ऑटोनॉमस कंजम्पशन या इंड्यूस कंजम्पशन. तो सी डैश प्लस बी वाई. तो जब हम y में से माइनस करेंगे c को तो हम c के अंदर से ब्रैकेट में डाल के लिख रहे हैं c डैश प्लस बी वाई. माइनस का साइन बाहर है तो सब माइनस में चल जाएगा. तो y माइनस c डैश माइनस बी वाई. अब आगे इसको हम सॉल्व करेंगे तो उसको हो गया माइनस c डैश माइनस वन माइनस बी वाई. तो ये जो है हमारा सेविंग फंक्शन है. और सेविंग फंक्शन पे मैंने देखा था प्रीवियस ईयर पेपर्स में क्वेश्चन था भी कि एक्सप्लेन सेविंग फंक्शन. तो सेविंग फंक्शन में हमको ऑटोनॉमस कंजम्पशन दे रखी होती थी या इनकम लेवल दे रखी, तो पूछा था कि सेविंग फंक्शन कितना. तो उसमें यही फॉर्मूला रहती है माइनस सी डैश माइनस वन माइनस बी. वन माइनस बी को हम एम पी एस बी बोल सकते हैं इन टू वाई. वन माइनस बी को या तो ले लो वन माइनस एम पी सी या तो उसको ले लो सिर्फ एमपीएस. दोनों में से एक चीज लेना. जीडीपी इज अ गुड इंडेक्स ऑफ इकोनॉमी एक्सप्लेन. अच्छा जीडीपी इज अ गुड इंडेक्स, ये मैंने बताया था कि जीडीपी को हम कंसिडर करते हैं एज अ गुड इंडेक्स या नहीं वो डिसाइड करते हैं कि जीडीपी जो होता है इज अ क्वालिटेटिव वेरिएबल, इट इज नॉट अ क्वांटिटेटिव वेरिएबल. फॉर एग्जाम्पल आपके एग्जाम्स के अंदर मार्क्स कितने अच्छा है ये डिसाइड नहीं कर पा रहा कि वॉट इज योर मेंटल स्टेट और हाउ मच हैप्पी और एज अ इंडिविजुअल यू आर. सिमिलरली जीडीपी जो है अगर बहुत ज्यादा आ रही है या बहुत कम आ रही है ये नहीं बता रही हाउ हैप्पी द सिटीजंस आर द इकोनॉमी. सो जीडीपी इज ओनली अ क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव इंडिकेटर. इट इज नॉट अंडरस्टैंडिंग द क्वालिटेटिव एस्पेक्ट्स. इट इज नॉट टेलिंग अस पार्टी या अनएम्प्लॉयमेंट लेवल कितना इकोनॉमी के अंदर. नेक्स्ट क्वेश्चन है फॉर्मूला फॉर बजट डेफिसिट बजट सरप्लस फॉरेन ट्रेड मल्टीप्लायर एंड बैलेंस ऑफ ट्रेड. ये मैं कल करवा चुकी हूँ. तो बजट डेफिसिट वही होता है एक्सपेंडिचर अगर हमारा रेवेन्यू से ज्यादा हो जाए, अगर क्या कहते हैं सरप्लस इनकर हो रहा है तो हम उसको, अगर हमारा एक्सपेंडिचर ज्यादा है रेवेन्यू से तो डेफिसिट, अगर हमारा रेवेन्यू ज्यादा है सब एक्सपेंडिचर से तो सरप्लस. फॉरेन ट्रेड मतलब बैलेंस ऑफ ट्रेड. बैलेंस ऑफ ट्रेड होता था इट रिकॉर्ड्स ऑल द ट्रांजैक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज टेकन बाई द इकोनॉमी विद द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड. जो हमारी कंट्री जो है ट्रांजेक्शन कर रही है दूसरी कंट्री के साथ वो बैलेंस ऑफ ट्रेड के अंदर हम रिकॉर्ड करते थे. वट आर द फैक्टर दैट कॉजेज एग्रीगेट डिमांड कर्व टू बी स्टीपर. एग्रीगेट डिमांड कर्व स्टीपर अभी मैंने बताया था प्राइस लेवल उसका डिसाइड करेगा कि वो स्टीपर होगा या नहीं. ऑन द अदर हैंड उसकी जो डिटर्मिनेंट्स है वो एक्सप्लेन करेंगे. सेविंग फंक्शन आई एक्सप्लेन यू मैम. वट इज आर द इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर आई विल टेल यू. GDP is a good indicator of economic welfare. मैंने explain कर दिया. Explain MPC. MEC. For example, हम ऐसे बोलते हैं ना कि इस particular investment में हमारे लग रहे let's say 50,000 rupees ये end में हमको कितना profit देगी. If we are considering this state, then this is called marginal efficiency of capital. की efficiency क्या है capital की? How is capital going to give us return in future if we'll expend? If we'll spend this much amount of money. So this expected profitability is decided by marginal efficiency of capital. That is how much efficient our investment is. Exogenous or endogenous factor बोलते हैं. Exogenous factor बोलते हैं जो outside variables होते हैं. Endogenous factors होते हैं जो inside variables होते हैं. Exogenous factors हो गए जैसे autonomous consumption. अब आपकी income level zero है, आप फिर भी consume कर रहे हो.
तो ये आउटसाइड फैक्टर से इन्फ्लुएंस है, इनकम लेवल जीरो है फिर भी ये कंज्यूम कर रहे हैं. या फॉर एग्जाम्पल हम ऐसे ले सकते थे, जब हम डिमांड की बात करते थे तो फैक्टर्स जो डिमांड को अफेक्ट करते थे वो थे टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस. अब टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस को मैथमेटिकली तो मैं सॉल्व करके बता नहीं सकती ना. फॉर एग्जाम्पल हम बोलते थे चेंज इन द टेस्ट प्रेफरेंसेस हो गए ना, उसकी वजह से डिमांड का शिफ्ट हो गया. सो दिस इज एग्जोजनस फैक्टर, इट इज डिपेंडेंट ऑन द आउटसाइड वेरिएबल. एंडोजनस फैक्टर मतलब अंदर के वेरिएबल्स. फॉर एग्जाम्पल इनकम ने इन्फ्लुएंस कर दिया. एग्रीगेट डिमांड के फैक्टर्स जो एंडोजनस हो गए वो के कंजम्पशन, इन्वेस्टमेंट, गवर्नमेंट स्पेंडिंग, नेट एक्सपोर्ट्स. बट कंजम्पशन में भी हमारी जो कंजम्पशन जो होगी वो ऑटोनॉमस कंजम्पशन, वो एक्सोजनस होगी. इन्वेस्टमेंट के अंदर से अगर हमने ऑटोनॉमस लिया इन्वेस्टमेंट को, वो भी एक्सोजनस होगी. वाई इज एक्सपोर्ट कॉन्स्टेंट? एक्सपोर्ट इज नॉट कॉन्स्टेंट. एक्सपोर्ट्स डिपेंड्स कि हम बाहर अपना कितना सामान बेच रहे हैं और हाउ मच द इनकम वी आर अर्निंग फ्रॉम द फॉरेन रेसिडेंट. सो इट इज नेवर कॉन्स्टेंट. एक्सपोर्ट्स जो है इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट को अगर हम माइनस करके आंसर लिखेंगे नेट एक्सपोर्ट्स, दैट इज ऑल्सो नॉट कॉन्स्टेंट. ठीक है, गवर्नमेंट सेक्टर. गवर्नमेंट क्या करते हैं, दो तरह से इन्फ्लुएंस करते हैं. एक गवर्नमेंट हमारी इन्फ्लुएंस करती है यूजिंग एक्सपेंडिचर, और एक इन्फ्लुएंस करती है यूजिंग टैक्सेस. अगर गवर्नमेंट ने अपना एक्सपेंडिचर बढ़ाया, इफ द गवर्नमेंट हैज इंक्रीज दिस एक्सपेंडिचर, तो उसकी वजह से एडी कर्व जो है वो शिफ्ट हो जाएगा. गवर्नमेंट ने अपना एक्सपेंडिचर बढ़ाया, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर कैसे बढ़ाएगी? गवर्नमेंट ने मतलब वेलफेयर के ऊपर पैसे ज्यादा लगाना शुरू कर दिया, हेल्थ केयर एक्टिविटीज ज्यादा दे रही है, एजुकेशन सेक्टर ज्यादा प्रोवाइड कर रही है, तो गवर्नमेंट ने अपने परचेजेस बढ़ा दी, ड्यू टू विच एग्रीगेट डिमांड का विल शिफ्ट अपवर्ड्स. क्योंकि एग्रीगेट डिमांड का ही एक कंपोनेंट है गवर्नमेंट स्पेंडिंग भी. तो अगर गवर्नमेंट स्पेंडिंग बढ़ी तो एग्रीगेट डिमांड भी बढ़ जाएगी. एग्रीगेट डिमांड बढ़ेगी तो हमारा इक्विलिब्रियम लेवल भी शिफ्ट हो जाएगा ई से ई वन, मतलब ऊपर की तरफ. तो इनकम भी बढ़ जाएगी, आउटपुट भी बढ़ जाएगी. और ऐसे ही टैक्सेस को अगर गवर्नमेंट ने अफेक्ट किया, तो टैक्सेस कैसे अफेक्ट करती है? अगर हमारी इनकम के ऊपर भी टैक्सेस कम लगे तो हमारी इनकम हैंड में ज्यादा आएगी, और अगर हमारी इनकम पे टैक्सेस ज्यादा लगे तो हमारी इनकम हैंड में कम आएगी. तो अगर सपोज गवर्नमेंट ने इनकम कम कर दी, तो हमारा जो एडी कर्व है अगर सपोज ऐसे है, तो ये स्विंग करके ऊपर हो जाएगा. स्टार्ट यहीं से होगा, स्टार्ट यहाँ से. आई कैन शो यू द डायग्राम. या द डायग्राम ऑन द राइट साइड स्टेट्स कि जब हमारी टैक्सेस कम हो गए तो एडी कर्व स्विंग करके ऊपर की तरफ चला गया, ड्यू टू विच इक्विलिब्रियम लेवल भी शिफ्ट हो गया ई से ई डैश की तरफ, और हमारा आउटपुट भी इंक्रीज हो गया. सो दिस इज गवर्नमेंट सेक्टर. एब्सोल्यूट इनकम हाइपोथेसिस को हम बोलते हैं एग्जाम्स होंगी या फिर हमें बिना एग्जाम्स के प्रमोट, अगर एग्जाम्स नहीं होते तो मैं यहाँ पे क्लासेस क्यों ले रही होती? एग्जाम्स विल बी कंडक्टेड, ऐसे कोई प्रमोट नहीं करेगा. व्हाट इज द सेकंड नेम ऑफ एब्सोल्यूट इनकम हाइपोथेसिस? साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ कंजम्पशन. इट इज गिवन बाय केन्स. तो पेपर में क्वेश्चन ये आते हैं साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ कंजम्पशन क्या है. एक्सप्लेन इन्वेस्टमेंट एग्रीगेट डिमांड एलएम कर्व. इन्वेस्टमेंट क्या होगी? इन्वेस्टमेंट हमारी वही है कि एक पर्टिकुलर में कैपिटल स्टॉक के अंदर कितना मतलब इन्वेस्ट कर रहे हैं, कैपिटल स्टॉक के अंदर कितना एडिशन कर रहे हैं. फॉर एग्जांपल पहले हम इन्वेस्टमेंट, पहले हमारे पास मशीनरी थी दो, नाउ वी हैव थ्री मशीनरीज. तो वन का जो हुआ है वी हैव डन इन्वेस्टमेंट, दिस इज इंक्रीज इन द कैपिटल स्टॉक. एग्रीगेट डिमांड हुआ फाइनल डिमांड्स ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज अकर ड्यूरिंग एन इकोनॉमी ड्यूरिंग अ पर्टिकुलर ईयर. फॉर एग्जाम्पल और ये जो है कंजम्पशन, एग्रीगेट डिमांड करेगा कौन? कंजम्पशन बाय प्राइवेट, इन्वेस्टमेंट, गवर्नमेंट स्पेंडिंग, नेट एक्सपोर्ट्स. एलएम कर्व को एक्सप्लेन करना. एलएम कर्व क्या होता है? मनी मार्केट और डिमांड फॉर मनी और सप्लाई ऑफ मनी के अंदर इक्विलिब्रियम दिखाता है, जो कि मनी मार्केट होती है. और डिमांड फॉर मनी इन्फ्लुएंस होता है, कल बताया था, तीन इंडिकेटर से, ट्रांजैक्टरी मोटिव, प्रिकॉशनरी मोटिव, स्पेकुलेटिव मोटिव. ट्रांजैक्टरी मोटिव कहता है अगर आपको कुछ गुड्स की डिमांड ज्यादा करनी है, इट विल बी डिपेंडेंट अपॉन द रेट ऑफ इंटरेस्ट. इनकम अगर इनकम बढ़ेगी तो हम कंज्यूम भी ज्यादा करेंगे. और दूसरा था प्रिकॉशनरी मोटिव. प्रिकॉशनरी मोटिव मीन्स कि फॉर कंटिंजेंसी अगर हम इनकम का अमाउंट डिसाइड कर रहे हैं या फिर मनी की डिमांड कर रहे हैं. और तीसरा हो गया स्पेक्युलेटिव मोटिव. स्पेक्युलेटिव मोटिव इज डिपेंडेंट अपॉन रेट ऑफ इंटरेस्ट. अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा तो इन्वेस्टमेंट विल रिड्यूस, एंड रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर कम होगा तो इन्वेस्टमेंट विल इंक्रीज. और मनी सप्लाई, जहाँ पे मनी डिमांड और मनी सप्लाई इक्वल होंगे वहाँ पे एलएम कर्व का इक्वेशन हमारे पास आ जाएगी. और दिस वॉज द एलएम कर्व व्हिच आई एक्सप्लेन डे बिफोर यस्टरडे.
हाइपोथेसिस, तीन तरह के हाइपोथेसिस है. फर्स्ट इज साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ कंजम्पशन, मतलब केन्स हाइपोथेसिस. साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ कंजम्पशन कहता है कि इनकम लेवल जो है अगर इंक्रीज हो जाए तो कंजम्पशन भी इंक्रीज होगी, बट नॉट एज मच एज द इंक्रीज इन इनकम. दूसरा पॉइंट उसके अंदर कहता है कि अगर हमारे इकोनॉमी में हमारे पास, मतलब हम ऑटोनॉमस कंजम्पशन भी करते हैं, मतलब जब हमारा इनकम लेवल जीरो हो तब भी हम कंज्यूम करते हैं, और जिस पॉइंट पे इनकम और कंजम्पशन इक्वल होंगे उसको हम ब्रेक इवन पॉइंट कहते हैं. ये तो बोला साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ कंजम्पशन या फिर केन्स ने. ड्रेसन बेरी ने कॉन्सेप्ट दिया रिलेटिव इनकम हाइपोथेसिस का. रिलेटिव इनकम हाइपोथेसिस कहता है हमारी कंजम्पशन डिपेंडेंट होगी वो दो चीज़ों पर डिपेंडेंट होगी. एक तो होगी मतलब हमारे फ्रेंड्स और सोसाइटी के अंदर क्या कंजम्पशन कर रहे हैं, वट एवर द गुड्स दे आर कंज्यूमिंग हम भी वो कंज्यूम करना स्टार्ट कर देते हैं, नो मैटर अगर हमारी इनकम कम भी है. जिसकी वजह से अगर जिन लोगों की इनकम कम होगी और वो ऐसा कंजम्पशन पैटर्न अडॉप्ट कर लेते हैं तो उनका एमपीसी एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम बढ़ जाता है, जिनसे मतलब और जिनकी इनकम जो है ज्यादा है और वो ये पैटर्न कर रहे हैं तो एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम कम है. दूसरा हो गया हमारा रैचेट इफेक्ट. रैचेट इफेक्ट कहता है कि इवन इफ योर इनकम डिक्रीजेस हम वो क्या कहते हैं कंजम्पशन करना कम नहीं कर देते क्योंकि हमको बिहेवियर पैटर्न डेवलप हो जाता है. सो दिस वॉज रिलेटिव इनकम हाइपोथेसिस. और लास्ट हमने किया था लाइफ साइकिल इनकम हाइपोथेसिस. लाइफ साइकिल इनकम हाइपोथेसिस कहते हैं कि इंडिविजुअल जो है वो अपनी सेविंग्स थ्रू आउट द ईयर प्लान करता है टिल द टाइम इज बॉर्न एंड डाई. तो उसने बोला जब वो यंग होता है, जब वो जॉब करनी स्टार्ट करता है, तब वो क्या कहते हैं लोन्स लेता है, अपनी सेविंग्स करता है ताकि वो थोड़े टाइम बाद उसको चुका सके, और अपना कंजम्पशन पैटर्न थ्रू आउट व्हेन इज यंग एंड रिटायर मेंटेन करके रख सके, इसलिए वो सेव भी करता है. नेट एक्सपोर्ट्स फंक्शन हमको एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट का रिलेशन बताते हैं. डिस्टिंग्विश बिटवीन एमपीसी एंड एमपीआईएस. एमपीसी इज द मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, ये हमको बताते हैं चेंज इन कंजम्पशन ड्यू टू चेंज इन इनकम, और एमपीएस हमको चेंज इन सेविंग्स ड्यू टू चेंज इन इनकम बताते हैं. चेंज इन कंजम्पशन बताएगा इनकम की वजह से तो मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, चेंज इन सेविंग्स बताएगा इनकम की वजह से तो मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव. प्रीवियस क्लासेस की आपको रिकॉर्डिंग्स मिल जाएंगी. एग्जाम्स का आपको पता चल जाएगा. आईएस कर्व की जो है आईएस कर्व क्या होता है इन्वेस्टमेंट और सेविंग फंक्शन के अंदर हमको इक्विलिब्रियम बताते हैं. इक्विलिब्रियम बताते हैं गुड मार्केट के अंदर कि गुड मार्केट के अंदर इक्विलिब्रियम कैसा होगा. तो इन्वेस्टमेंट फंक्शन कैसे इन्फ्लुएंस करता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ इन्वेस्टमेंट का नेगेटिव फंक्शन होता है तो डाउनवर्ड स्लोपिंग आ गया. अब जहाँ जहाँ हमने इन्वेस्टमेंट का कर्व स्लोप किया, इन्वेस्टमेंट और सेविंग जो है इक्वल होता है ये हमको पता है, हमने इक्विलिब्रियम में देखा था. तो सेकंड फंक्शन जो हम इसके अंदर ड्रॉ करते हैं वो होता है सेविंग और इन्वेस्टमेंट फंक्शन. इन दोनों कर्व्स को प्लॉट करके जो हमारा कर्व आता है एंड में वो आता है आईएस कर्व. अच्छा, परमानेंट इनकम हाइपोथेसिस कहता है कि हमारी इनकम जो है वो दो तरह पे डिपेंडेंट होती है, एक ट्रांजिटरी इनकम होती है और एक हमारी परमानेंट इनकम होती है. ट्रांजिटरी इनकम मतलब कि सिर्फ एक मंथ में कितनी इनकम होगी, और परमानेंट इनकम हुई कि हमारी थ्रू आउट द ईयर कितनी इनकम रहनी है. तो ट्रांजिटरी इनकम जो है परमानेंट इनकम के साथ जो भी ये अफेक्ट करता है उसके हिसाब से ये कंजम्पशन भी ट्रांजिटरी और परमानेंट में इफेक्ट करता है. परमानेंट इनकम का पॉजिटिव रिलेशन होता है हमारा क्या कहते हैं परमानेंट कंजम्पशन के साथ, बट ट्रांजिटरी इनकम जो है वो हमको कंजम्पशन पैटर्न्स दे देती है, जिसकी वजह से ड्रेसन बेरी को कॉन्सेप्ट भी हमने बताया कि हम उसको डिक्रीज नहीं कर सकते. सो दिस इज ऑल्सो इन्फ्लुएंस. एग्रीगेट डिमांड हमको बोलता है फाइनल डिमांड्स ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज इन द इकोनॉमी. जो भी इकोनॉमी में गुड्स एंड सर्विसेज की डिमांड है और डिमांड करेगा कौन, कंजम्पशन, इन्वेस्टमेंट, गवर्नमेंट और नेट एक्सपोर्ट्स. ठीक है, अब एक बार ये क्वेश्चंस देख लो, ये क्वेश्चंस भी प्रीवियस ईयर में आ रखे थे. यू कैन सी अदर क्वेश्चन ऑन द लेफ्ट हैंड साइड. ये बोलता है कंजम्पशन फंक्शन है सी इक्वल्स टू 100 प्लस 0.50 इनकम. इन्वेस्टमेंट हमारी बता रही है 100 करोड़, गवर्नमेंट स्पेंडिंग होगी 150. ये बोल रहे हैं कंजम्पशन एट द इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ इनकम निकाल दो. कंजम्पशन एट द इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ इनकम क्या होगा, वाई इक्वल्स टू सी प्लस आई प्लस जी. तो हम सी को प्लस कर देंगे, आई को प्लस कर देंगे, जी को प्लस कर देंगे, इक्वल्स टू करेंगे इनकम. ये पूरा सॉल्व करेंगे तो हमारे पास कंजम्पशन की वैल्यू आ जाएगी.
इनकम की वैल्यू आ जाएगी, इनकम की वैल्यू आएगी तो ये कंजम्पशन फंक्शन में पुट करेंगे तो इसमें वैल्यू आ जाएगी। सेविंग फंक्शन निकाल लें तो सेविंग फंक्शन क्या होता है, वाई माइनस सी, वाई माइनस सी, तो y माइनस सी ये 100, y जितना भी आएगा फर्स्ट इक्वेशन के हिसाब से तो उसको माइनस कर देंगे, इसके अंदर हमारी सेविंग फंक्शन भी आ जाएगी। थर्ड क्वेश्चन पूछा हुआ है कि नेट एक्सपोर्ट फंक्शन क्या है, फैक्टर्स अफेक्टिंग नेट एक्सपोर्ट्स, ये तो आप लिख लोगे, मैंने एक्सप्लेन कर दिया। कंजम्पशन फंक्शन दिया हुआ है 300 प्लस 0.8 YD, ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट दे रखी है 400, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर दे रखा है 300, नेट एक्सपोर्ट्स दे रखे हैं 200 और टैक्सेस दे रखे हैं 100 करोड़। टैक्सेस अगर 100 करोड़ दे रखे हैं और डिस्पोजेबल इनकम दे रखी है, डिस्पोजेबल इनकम को पहले वाई के अंदर कन्वर्ट करेंगे, अगर हमको वाई के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा डिस्पोजेबल इनकम को तो हम वाई माइनस टैक्सेस कर देंगे, वाई डी की जगह वाई माइनस टैक्सेस, मतलब वाई माइनस 100 ये लिख देंगे और उसके बाद इस इक्वेशन को पूरा प्लस करके इक्वल्स टू वाई रख के सॉल्व कर देंगे। इक्वेशन एक बार ना नोट कर लो। अच्छा, इसके अंदर आया फिस्कल पॉलिसी। फिस्कल पॉलिसी के अंदर एग्रीगेट डिमांड कैसे इन्फ्लुएंस होती है, ये क्वेश्चन नोट कर लेना और इसको सॉल्व करने क्वेश्चन करना, एक पीडीएफ और भी सेंड कर दूंगी मैं भी, उसके अंदर भी क्वेश्चंस हैं, सॉल्व है वो। फिस्कल पॉलिसी, फिस्कल पॉलिसी के अंदर दो तरह से, एक तो गवर्नमेंट मतलब फिस्कल पॉलिसी के हिसाब से कंट्रोल करने की कोशिश करती है, एक तो गवर्नमेंट स्पेंडिंग, दूसरा टैक्सेस। गवर्नमेंट स्पेंडिंग से क्या करेगी, गवर्नमेंट ने अगर अपनी एक्सपेंडिचर इंक्रीज करती है विच इज डिपेंडेंट अपॉन, अगर गवर्नमेंट ने अपने सॉरी अगर गवर्नमेंट ने अपने एक्सपेंडिचर इंक्रीज कर दिया तो मतलब वो एक्सपेंडिचर इंक्रीज कर रहे हो ऑन दी वेलफेयर एक्टिविटीज, रोड सर्विसेज या फिर क्या कहते हैं कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर एक्टिविटी, हेल्थ केयर, सब ज्यादा कर रही है। फिस्कल पॉलिसी के अंदर भी उसने ऐसे किया जिसकी वजह से क्या होगा, आईएस कर्व शिफ्ट हो जाएगा। आईएस कर्व अगर हमारा शिफ्ट हो रहा है IS1 से IS2 पर, LM कर्व सेम रहेगा क्योंकि फिस्कल पॉलिसी IS कर्व को अफेक्ट करती है और मॉनेटरी पॉलिसी LM कर्व को अफेक्ट करती है, तो हमारा नीचे जिस IS LM के इंटरसेक्शन से हमारा AD कर्व भी आ जाता है, तो AD कर्व शिफ्ट हो रहा है फ्रॉम AD1 टू AD2, मतलब A डैश से B डैश शिफ्ट जो होगा ये फिस्कल पॉलिसी और एग्रीगेट डिमांड का वो है। और ऐसी अगर मॉनिटरी पॉलिसी और एग्रीगेट डिमांड का मतलब चेंजेस हो तो मतलब हमारा LM कर्व LM1 से LM2 पर चला गया, हमने मॉनेटरी पॉलिसी को रिलैक्स किया तो मनी सप्लाई इंक्रीज करने की कोशिश करी है, तो LM1 से LM2 ऐसी एग्रीगेट डिमांड से एग्रीगेट सब मतलब AD1 से AD2 पे शिफ्ट हो रहा है। नाउ लेट अस सी व्हाट द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, एग्रीगेट सप्लाई शॉक। एग्रीगेट सप्लाई शॉक के जो इंडिकेटर्स थे वो थे प्राइस लेवल, आउटपुट और इनकम, और इनकम लेवल के अंदर कितने चेंजेस हैं। अगर हमारी इनकम सपोज प्राइस लेवल अगर चेंज हो गया, प्राइस लेवल चेंज किस वजह से होगा, एग्रीगेट सप्लाई कम में हो सकता है, गुड्स की डिमांड कम हो गई हो या फिर सडन इकोनॉमी के अंदर कुछ चेंजेस आया हो, दिस इज व्हाट व्हिच अफेक्ट्स द सप्लाई शॉक, जिसकी वजह से हमारा AD कर्व जो है वो राइट वर्ड शिफ्ट हो जाएंगे अगर पॉजिटिव होगा और लेफ्ट वर्ड शिफ्ट हो जाएंगे अगर नेगेटिव होगा। आप सिलेबस एक बार नेट पर चेक करो, आपको पता चलेगा क्या डिफरेंस है बी और बीकॉम के सिलेबस में। यू विल फाइंड इट इन द डैशबोर्ड, वेट फॉर सम डेज। हाँ, PDF मैं अभी सेंड कर देती हूँ। व्हाई इन्वेस्टमेंट एंड इंटरेस्ट रेट गेट नेगेटिवली रिलेटेड, इंटरेस्ट रेट और इन्वेस्टमेंट नेगेटिवली रिलेटेड कैसे है? सी, इन्वेस्टमेंट और इंटरेस्ट रेट, अगर हम इन्वेस्ट कर रहे हैं, हम इन्वेस्ट करने अगर इन्वेस्टमेंट बोले तो इन्वेस्टमेंट होती है कैपिटल स्टॉक में इन्वेस्ट करना, मशीनरी, बिल्डिंग्स, लैंड, इक्विपमेंट्स में इन्वेस्ट करना इज कॉल्ड इन्वेस्टमेंट। रेट ऑफ इंटरेस्ट हम जिसका कैलकुलेट कर रहे हैं वो होता है स्पेक्युलेटिव मार्केट। स्पेक्युलेटिव मार्केट में फॉर एग्जाम्पल अगर लेट्स से गोल्ड, मतलब ऐसी एग्जाम्पल ले लेते हैं, ऑल्दो इसमें बॉन्ड वगैरह का लेते हैं एग्जाम्पल। अब देखो गोल्ड के अंदर अगर मैं बोलूँ उसका प्राइस रेट जो है बढ़ने वाला आने वाले टाइम में 4,000 से 5,000-6,000 भी हो सकता है,
तो अगर किसी बंदी को मतलब अगर किसी पास स्पेयर फंड्स पड़े तो ही विल नॉट इन्वेस्ट इन लैंड बिल्डिंग स्टॉक मशीनरी कैपिटल रादर देन ही परचेज गोल्ड. ये गोल्ड को वो किस बेसिस से परचेज कर रहा है, क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा है. सो स्पेक्युलेटिव मोटिव डिमांड फॉर मनी कहता है, अगर हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट किसी इन्वेस्टमेंट कहीं जगह इन्वेस्ट करने पे ज्यादा होगा सिक्योरिटी मार्केट बॉन्ड मार्केट के अंदर रादर देन इन्वेस्टमेंट, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर उस सेक्टर में ज्यादा होगा तो लोग जो है इन्वेस्टमेंट कम करेंगे, और अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा तो लोग जो है इन्वेस्टमेंट ज्यादा करेंगे. इन्वेस्टमेंट क्या, कैपिटल स्टॉक ज्यादा परचेज करेंगे. इसके अंदर बैंक से रिलेटेड नहीं है, सिक्योरिटी मार्केट और बॉन्ड मार्केट में होता है इंटरेस्ट रेट. ये बिजनेसमैन मतलब डिसाइड करते हैं वेल मेकिंग इन्वेस्टमेंट कि क्या ज़्यादा प्रॉफिटेबल है इन्वेस्टमेंट करना या फिर स्टॉक मार्केट के अंदर पैसे लगाना. नेट एक्सपोर्ट फंक्शन को जो फैक्टर्स अफेक्ट कर रहे हैं वो अफेक्ट कर रहे हैं फॉरनर्स की इनकम कितनी है, एक तो ये अफेक्ट कर रहे हैं. दूसरे जो इफेक्ट कर रहे हैं कि प्राइस इन द मार्केट क्या है, फॉरन मार्केट क्या है. अगर प्राइसेस ऊपर नीचे होंगे तो वो भी हमारे नेट एक्सपोर्ट फंक्शन को अफेक्ट करेंगे. और दूसरा जो अगर बाहर के लोगों की इनकम जो है वो इंक्रीज हो जाएगी तो इट विल ऑल्सो भी अफेक्टेड. सी एज पर माई इंफॉर्मेशन अगर आपको यहाँ पे कन्वर्सेशन सेशन दिख रहा होगा तो कन्वर्सेशन के अंदर ही आई एम पोस्टिंग ऑल दीज वीडियोज. I've attached one PDF, let me know if you can see it, then I'll attach the remaining. अभी एक PDF attach किया है, अगर ये visible हो जाएगा तो मुझे बता देना, बाकी भी attach कर दूंगी इसके ऊपर. Load हो रहा है. I've sent you all one PDF. Can you see? If you can see it, let me know. I'll attach the remaining. Conversation mein dekhna. Meko comments mein bata do ki matlab mil gaya ya nahi mila. Let me know in comment section whether you have received the PDF or PDF जो है conversation के अंदर आएगा. conversation के अंदर दिख गया है, let me know. For those who are asking about important question, तो important question आप note कर लो. एक है circular flow of income, लिख लो two sector, three sector, four sector model के अंदर. Then we have then GDP, nominal GDP, GDP deflator. Is GDP an appropriate indicator for welfare? National income ke accounting method, tino method, expenditure method, value added method or income method. Phir fourth is Clausian or Keynesian ki theory. Monetary policy or fiscal policy ka aggregate demand ke upar effect. One second. So see, there is some problem in sending PDF file. You can mail me. My mail ID is, you can see my name, Trishali Khanna, TRISHALIKHANNA @yahoo.com. इस पे आप मेरे को मेल कर दो एंड आई विल सेंड यू द PDF files for review. आप मेरा ईमेल आई डी एक बार दोबारा लिख लो, त्रिशाली खन्ना @yahoo.com. TRISHALIKHANNA. इस पर आई मेल यू द रिमेनिंग PDF files. If you still have any questions, you can tell me. और मैं important questions बता रही थी आपको. Important questions आप लिख लो. Monetary policy और fiscal policy aggregate demand तक मैंने बता दिया था. उसके बाद ISLM is very important.
एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई के हमने जो दो इक्विलिब्रियम की बात करी है कि एडीएस का इक्विलिब्रियम होना चाहिए और इन्वेस्टमेंट सेविंग का इक्विलिब्रियम होना चाहिए. कंजम्पशन फंक्शन क्या होगा? कॉम्पोनेंट्स ऑफ एग्रीगेट डिमांड थ्री सेक्टर मॉडल के अंदर, जिसमें हम कंजम्पशन, इन्वेस्टमेंट और गवर्नमेंट. थ्री सेक्टर के अंदर हम कंजम्पशन, इन्वेस्टमेंट और गवर्नमेंट लेंगे. फोर सेक्टर की बात करेंगे तो नेट एक्सपोर्ट लेंगे. एक्सप्लेन बीओटी एंड बीओपी. Why BOP is always balanced? Explain demand and supply of money. और फिर है quantity theory of money, unemployment and its type. ये सारे questions अब याद से कर लेना, they are very much important. और multiplier का question है, credit creation का question है, apart from that numerical question. Numerical question कोशिश करना consumption, यही वाले जो मैंने आपको उसमें आज दिखाए भी थे, वो वाले questions करने की ज़्यादा मतलब need है. ओके, एक बार दोबारा रिपीट कर देती हूँ. सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम, टू सेक्टर, थ्री सेक्टर, फोर सेक्टर मॉडल. फर्स्ट क्वेश्चन सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम. सेकंड क्वेश्चन जीडीपी, नॉमिनल जीडीपी, रियल जीडीपी, जीडीपी डिफ्लेटर. सेकंड क्वेश्चन इज जीडीपी एन अप्रोप्रिएट इंडिकेटर ऑफ वेलफेयर. जीडीपी, नॉमिनल जीडीपी, जीडीपी डिफ्लेटर, इज जीडीपी एन अप्रोप्रिएट इंडिकेटर ऑफ वेलफेयर. थर्ड क्वेश्चन नेशनल इनकम और अकाउंटिंग मेथड्स. जितने भी तीनों अकाउंटिंग मेथड्स हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन क्लासिकल एंड केजियन फ्रेमवर्क. उसके बाद क्रेडिट क्रिएशन, देन मॉनेटरी पॉलिसी एंड फिस्कल पॉलिसी एंड इट्स टूल्स. ISLM कर्व, एग्रीगेट डिमांड, एग्रीगेट सप्लाई कर्व और उसकी इक्वेशन इक्विलिब्रियम. उसके अंदर इन्वेस्टमेंट और सेविंग फंक्शन की भी इक्विलिब्रियम. Consumption function, components of aggregate demand, three sector model, explain BOP and BOT and its account, why BOP is always balanced, explain demand and supply of money and alternate supply of money, supply ke jo alternate methods hai, M1, M2, M3, M4, quantity theory of money and unemployment and its type. और इसके अंदर सप्लाई शॉक का भी एक क्वेश्चन बार बार पूछा हुआ था एग्जाम्स के अंदर, नेट एक्सपोर्ट्स का भी एक क्वेश्चन पूछा हुआ था. और कंजम्पशन थ्योरी के कंजम्पशन थ्योरी कितने टाइप के, साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ कंजम्पशन क्या होते हैं. ट्राई सॉल्विंग क्वेश्चंस जो हमने आज चैप्टर किया, इसमें से क्वेश्चंस ज्यादा आते हैं. और अगर पीडीएफ चाहिए यू कैन मेल मी. माय आईडी इज त्रिशाली खन्ना @yahoo.com. TRISHALIKHANA@yahoo.com. So that's all for today. So now I'm ending chat. Thank you so much. Good luck for your exams.